أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد من ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله ولتكبروا الله.
ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو لوگوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی ہے اور فیصلے کی روشن باتوں پر مشتمل ہے. تو تم میں جو کوئی یہ مہینہ پائے تو ضرور اس کے روزے رکھے اور جو بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اتنے روزے اور دنوں میں رکھے. اللہ تم پر آسانی چاہتا ہے اور تم پر دشواری نہیں چاہتا, اور یہ آسانیاں اس لیے ہیں تاکہ تم روزوں کی تعداد پوری کر لو اور تاکہ تم اس بات پر اللہ کی بڑھائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں ہدایت دی اور تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. صدق اللہ العلی العظیم. سبحان اللہ جی, ماشاءاللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ کو رمضان مبارک, 13واں روزہ مبارک. میں ہوں رضا عمران اور آپ کو رمضان شادمان کی خوبصورت شام میں خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کے ساتھ باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا اب سے لے کے تقریبا افطار تک. آپ سے بہت سی باتیں کریں گے, آپ کی کالز ہوں گی, مہمانوں سے ملائیں گے, لیکن اس سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی ہمارے قاری صاحب کا, قاری محمد ثقلین رضا نعیمی صاحب. السلام علیکم بھائی, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت آپ کی آواز حسین ہے, بہت اچھا لگا, تاثیر بہت ہے آپ کی آواز. جزاک اللہ. میں چاہوں گی کچھ اگر تفصیل آپ بتائیں ان آیات کی کہ کس سورہ سے لی گئی ہے. جی, یہ سورۃ البقرہ ہے اور پارہ نمبر 2 ہے یہ. جی, اس آیت میں ماہ رمضان کی عظمت و فضیلت کا بیان ہے اور اس کی دو اہم ترین فضیلتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. پہلی یہ کہ اس مہینے میں قرآن کو نازل کیا گیا, بے شک. اور دوسری یہ کہ روزوں کے لیے اس مہینے کا ہی انتخاب ہوا. ٹھیک. اس مہینے میں قرآن اترنے کے یہ معنی ہیں, رمضان وہ ہے جس کی شان و شرافت کے بارے میں قرآن پاک کو نازل کیا. بالکل. قرآن کریم کے نازل ہونے کی ابتدا رمضان میں ہی ہوئی. ٹھیک. مکمل قرآن کریم رمضان المبارک کی شب قدر میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا کی طرف اتارا گیا اور بیت العزت میں رہا. یہ اسی آسمان پر ایک مقام ہے, یہاں سے وقتاً فوقتاً حکمت کے مطابق جتنا جتنا اللہ رب العزت کو منظور ہوا حضرت جبریل امین علیہ السلام اب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ پیغام لاتے رہے, اور یہ نزول الحمدللہ 23 سال کے عرصے میں مکمل ہوا. جی. اچھا, قرآن پاک کو سمجھنے کا بہترین طریقہ کیا ہے کہ ہم اس کی تلاوت کرتے رہیں, ترجمہ پڑھیں, پریکٹیکلی کریں؟ بالکل. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ تجوید کا خیال کرتے ہوئے, مخارج کا خیال کرتے ہوئے قرآن کو پڑھنا چاہیے, کیونکہ ہم عجمی ہیں. ٹھیک. ہمیں سیکھنا ضروری ہے. ضروری ہے, بالکل. الحمد للہ. اور اس کے 3 درجات ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. قرآن پاک کی تلاوت کے 3 درجات ہیں. پہلا یہ ہے کہ ترتیل ہے, جو ابھی میں نے کی الحمد للہ, جو قرآن حضرات کرتے ہیں. جی جی. اور دوسری یہ ہے تدویر ہے, جسے درمیانی لہجہ کہا جاتا ہے. اچھا, ٹھیک. اور حدر ہے, جسے ہم الحمدللہ یہ تراویح میں بھی پڑھتے ہیں. صحیح. بڑا میٹھا لہجہ ہے. جی. تو ہمیں قرآن پڑھ کر اور اس کا پھر ٹرانسلیشن ضروری ہے, ترجمہ ضروری ہے. سمجھے بغیر کیا فائدہ؟ پھر تفسیر. ٹھیک. کیونکہ پھر ہی ہمیں پتہ چلے گا اللہ رب العزت
अपने बंदों से क्या इरशाद फरमा रहा है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बड़ी प्यारी बातें करें, मुस्कुराते ही साथ साथ ना बड़ा अच्छा लग रहा होता है, खौफ नहीं आता ना कि सवाल उस्ताद से पूछे कि ना पूछे। बेशक कुरान जो हमारा दीन है वो दीन फितरत है, ऐसे कोई हम पे जोर जबरदस्ती अल्लाह ताला ने नहीं की जो हम बर्दाश्त ना कर सकें। और जैसे कि आयत में आपने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया बल्कि कि हमारी आसानी के लिए जो सफर कर रहे हैं, जो बीमार हैं, वो रोजा बाद में रख सकते हैं। बिल्कुल, वो पूरे कर सकते हैं। तो सर कितना फासला होना चाहिए, कितना लंबा सफर है जिसके बाद हम रोजा जो है वो कज़ा कर सकते हैं? देखिए उलमाए कराम ने तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कुरान ने हमारे लिए आसान फरमा दिया है अल्हम्दुलिल्लाह, कि अगर आप बीमार हैं तो इसको कज़ा कर लें, ठीक है, फिर बाद के दिनों में आप इसको रखें, ठीक है। और अल्लाह ताला हमारे लिए देखें, मुश्किलात का सामना नहीं है कि मेरे बंदे मुश्किल में आ जाएं, अल्लाह तो आसानी चाहता है। बिल्कुल, हम ही हैं जो बस भटके हुए हैं, अल्लाह से हम दुआई कर सकते हैं, अल्लाह पाक हमें बस उन लोगों में चुन ले जो इनाम याफ्ता है, अल्लाह करे जी आमीन, हमें हदायत दे दे और हम सीधे रास्ते पर उन लोगों का रास्ता जिन पर अल्लाह पाक ने इनाम फरमाया है। आमीन आमीन, बहुत शुक्रिया बकारी साहब। आप अच्छा ये बताइए, खाने पकाने का शौक है आपको? मैं तो कुकिंग नहीं करता, नहीं करता, घर वाली करती है कि घर वाले ही करते हैं, भाभी साहिबा करती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए फिर तोहफा मैं आपको ऐसा दे रही हूँ कि आपने वो ट्राई करके बताना है जरूर कि खाना कैसा बना है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हाँ जी, बातों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे लेकिन जरा हम पहले कलार बासमती की तरफ से तोहफा दे दें कारी नईमी साहब को, जो कि हमारी याद आपको दिलाता रहेगा। बहुत शुक्रिया आपकी आमद का जी, ये है जी आपके लिए तोहफा और दुआओं में आपने हम सबको याद रखा। इंशाल्लाह। हाँ जी, अब आते हैं कुछ स्पॉन्सर्स की तरफ और सवाल मेरा जी आज का क्या है हमें नहीं बताया गया अभी तक। स्पॉन्सर्स कौन कौन से हैं? हाउस ऑफ कलार है जी, हाउस ऑफ कलार लाया आपके लिए कलार बासमती, इसके अलावा मसाले भी हैं और सवैयाँ भी हैं। आज शाम को सवैयाँ बनाएं तो फिर आपने कलार बासमती को याद रखना है। इसके अलावा जो हमारे मेन स्पॉन्सर हैं वो है जी फौजी सुप्रीम बनाने वाले और कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति बनाने वालों ने, जो कि हफ्जाने सेहत के असूलों के एन मुताबिक तैयार किया गया है और इसके अलावा विटामिन ए और डी से भरपूर है, कोलेस्ट्रॉल से पाक है, यूएसटी ट्रीटेड है और इसके अलावा वीटीएफ बनास्पति भी फौजी सुप्रीम की तरफ से यहाँ मौजूद है हमारे किचन काउंटर में। तमाम चीज़ें आपको नज़र आ रही। तीसरा जो स्पॉन्सर है वो किचन के लिए वो टैंक का है, तीन इसके फ्लेवर्स हैं। तो आज हम जो बनाएंगी, हमारी एक सुपर शेफ़ आई है, मेहमान शेफ़ है हमारी, जो कि आपके लिए कुछ मज़ेदार सी डिश बनाएंगी। क्या बनाएंगी ये वो खुद बताएंगी आपको। इसके लिए मेहमान है बड़ी मोहतरम शख्सियात हैं जो कि आपसे बातें करेंगी बहुत सारी। 051 क्या नंबर था जी हमारा, जल्दी जल्दी बताइए। 4102357 नहीं कह रहे, ब्रेक ले लो पहले, फिर सवाल भी बता देंगे और नंबर भी बता देंगे। हमारे साथ रहिए जी, आप देखिए रमज़ान शादमान, मैं हूँ रिदा इमरान, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, रमज़ान शादमान में खुश आमदेद कहते हैं आपको, मैं हूँ रिदा इमरान। और जब घर के जो बड़े होते हैं ना, वो सबका जिक्र कर रहे होते हैं, सबकी बातें कर रहे होते हैं, लेकिन अपना जो है ना वो रह जाता है। तो एक और स्पॉन्सर का मैंने जिक्र करना है, मुझे आयशा जैन का शुक्रिया अदा करना है फ्रॉम कुकूस कटोर, जिनका जो है जोड़ा मैंने पहना हुआ है और अगर ये जोड़ा थोड़ा सा दिखा दें तो उनको भी तसल्ली हो जाए। लेकिन ये कि आज जो पंद्रहवा रोज़े के बाद अब जो टाइम है ना, वो सारा का सारा खवातीन का टाइम हो जाएगा, दर्जियों के पास जाना, शॉपिंग करना। तो थैंक यू सो मच कुकूस कटोर फ्रॉम बाय आयशा जैन, कि आपने ये जो है ना ये जोड़ा डिज़ाइन किया। वैसे ख़वातीन के लिए कोई स्पेसिफिक फील्ड नहीं है, तमाम शोबों में ख़वातीन काम कर रही हैं, ड्राइव भी करती हैं, लेकिन दरख्वास्त ये है कि अब जबकि टाइम करीब हो रहा है और अफ्तार का वक्त करीब है, अगर जो ऑफिस से लोग आ रहे हैं या घर तक पहुँचना चाह रहे हैं तो ज़रा ड्राइव केयरफुली, ना पहुँचने से देर से पहुँचना चाहे वो बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। तो जनाब इसके अलावा आज हमने आपसे सवाल ये करना है कि वो कौन सी नमाज है जिसकी अजान नहीं होती, वो कौन सी नमाज है कि जिसकी अजान नहीं होती। 0514102357 हमारा नंबर है, 0514102357 हमारा नंबर है। और अब मैंने आपको मिलाना है एक बड़ी क्यूट सी हमारी नातखा हैं, बड़ी प्यारी उनकी आवाज़ है
और ख़ुद भी मुस्कुरा मुस्कुरा के नात पढ़ती हैं, हर काम को अपने इन्जॉय करती हैं। तलिया खान, अस्सलाम वालेकुम। तलिया सही नाम लिया मैंने? बिल्कुल, आप इस बार आपने बिल्कुल सही नाम लिया। प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। कैसी हो? रमज़ान मुबारक। आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक है। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर। थैंक यू सो मच कि आपने ज्वाइन किया। और हम सुना रही हैं आप? हाँ जी, पहले आपको हम सुनाऊंगी। अच्छा, क्या बोल हैं? बोल खुद से चूज करती हैं आपको जो अच्छी लग जाए? ये बाबा जो कह देते हैं, जो बाबा कहते हैं। अच्छा, हाँ। माँ बाप की सपोर्ट का होना बहुत जरूरी है, बाबा इनके साथ ही होते हैं और ये बड़ी अच्छी बात है, बड़ा हौसला बढ़ता है। जनाब बिस्मिल्लाह कीजिए। तलिया, प्यारी आवाज़ है। बेशक ये सब उसी का करम है कि अल्लाह ताला ने हमारा निज़ाम चलाया हुआ है, हमारा पर्दा रखा हुआ है। और अभी आपने बैठना है,
हमारे साथ इस आप महफिल में शामिल रहेंगी, क्योंकि हमारे पास हमारी जो सुपर शेफ है वो आ चुकी हैं, समीना नजम। जरा उनसे भी मिल लेते हैं, उनसे भी गपशप लगा लेते हैं आज वो क्या बना रही हैं। ये हमारी गेस्ट शेफ होती हैं जो कि हर मंगल को ज्वाइन करती हैं, हर दफ़ा कोई नया गेस्ट आता है हमारे पास। अस्सलाम वालेकुम समीना। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है जी? शुक्र है, और आप सुनाएं? बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच कि आपने हमें ज्वाइन किया। 6 साल से कुकिंग कर रही हैं आप? जी, मुसलसल पकाई जा रही है, खिलाई जा रही है लोगों को, कितनी स्मार्ट सी हो। नहीं, ऑनलाइन ये कि मैं कैटरिंग का काम करती हूँ। किस नाम से करती हैं? सैम्स किचन एंड बेकर्स के। सैम्स किचन एंड बेकर्स को जी लेकर आई हैं ये, और ये जो सब कुछ इनका काउंटर सजा हुआ है फौजी सुप्रीम की तरफ से सजाया गया है, जिसके अंदर विटामिन ए है, डी है, फोर्टिफाइड है, और कोलेस्ट्रॉल से पाक है ये तेल, और कुकिंग ऑयल के अलावा वनस्पति घी भी, और पूरे फैमिली पैक के अंदर भी आपको डिफरेंट इसमें बॉटल्स भी नजर आ रही है, डिफरेंट आपको इस कंटेनर्स भी नजर आ रहे हैं। समीना क्या बनाएंगी आज? आज मैं चिकन ब्रेड और पिज्जा पार्सल। चिकन ब्रेड और पिज्जा पार्सल जी। वाह जी वाह, अच्छा अच्छा अच्छा। क्या खास बात है इसकी? पिज्जा पार्सल क्या? पिज्जा पार्सल ये कि इसमें टेस्ट इसका अच्छा, सॉसेजेस है, चिकन है, और बोलते हैं बहुत अच्छा लग रहा है। और ये के ऑलिव्स वगैरह पड़ेंगे, चीज है। ठीक ठीक, तो आप टेस्ट के बाद बताइएगा। टेस्ट डेफिनेटली बहुत अच्छा होगा जी। कॉलर के प्रोग्राम में शामिल करिए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, खैरियत से। कौन बहन बात कर रही है, कहाँ से? मैरा बात कर रही हूँ मियांवाली से। मियांवाली से, अच्छा, कैसा गुजर रहा है रोजा, और मियांवाली कैसा है? माशाल्लाह बहुत अच्छे रमजान गुजर रहे हैं, और बहुत अच्छा मौसम है यहाँ का। आए दिन बारिश हो रही है, जब से रमजान मुबारक शुरू हुआ है बारिशों, अरे वाह, वजह से बहुत अच्छा मौसम हुआ है। क्या बात है, देखिए मतलब आधा रमजान गुजर भी गया ना, 13वां रोजा हो गया अब तो। जी बिल्कुल, बहुत अच्छा लग रहा है आपका शो, आपकी पूरी टीम को, सब लोगों को रमजान की बहुत बहुत मुबारकबाद। अब तो तकरीबन हाफ होने वाले हैं, अल्लाह ताला सबको हिम्मत ताकत सेहत जिंदगी के साथ। आमीन आमीन। जनाब क्या कहना चाहेंगे? आपके क्वेश्चन का आंसर दूंगी, बताइए। जनाजा जिसकी कोई अजान नहीं होती। अच्छा जी, सवाल हमने किया है कि वो कौन सी नमाज है जिसकी अजान नहीं होती है। ठीक है जी, आपका जवाब हम लिख रहे हैं, और लेट्स सी कि कौन जीतता है या सही जवाब देता है। बहुत शुक्रिया कॉल करने का, थैंक यू जनाब। सवाल हमने आपसे किया है कि वो कौन सी नमाज है जिसकी अजान नहीं होती है। 0514102357 तलिया हमारे साथ मौजूद है, इनसे हम मजीद जो है नात इसके बाद हम सुनेंगे कुछ देर के बाद आपसे। कुकिंग का शौक है आपको? बिल्कुल भी नहीं, मेरा ज्यादा खाने में जोर होता है। अच्छा चलो खैर है, हो जाएगा ऐसा ऐसा। बट माय मदर इज अ ग्रेट कुक। सारी मदर मेरे ख्याल से होती है, बेचारी बना बना के थक जाती है ना, वो है ना। बाबा को शौक है खाना पकाने का? नहीं नहीं, चलो आपकी स्पेशलिटी क्या है, क्या बहुत खास बनाती हैं आप? मैं एक तो पाकिस्तानी डिशेज, और ये के बेकिंग आइटम्स कुछ ऐसे है मेरे वो खास है, मतलब सिग्नेचर आइटम्स है, जिसमें चिकन ब्रेड है, अच्छा अच्छा पिज्जा है, और पिज्जा पार्सल की क्या खास बात है? पार्सल घर ले जा सकते हैं? नहीं, घर भी ले जा सकते हैं। अपने फायदे की बात कर लूँ ना मैं, घर भी ले जा सकते हैं। अच्छा ठीक है, और ये के टेस्ट बहुत अच्छा होता है इसका, वो तो इसमें कोई डाउट नहीं है। हाँ। जी अगर आपने कोई रेसिपी आपको चाहिए कि आपको कोई रेसिपी पूछनी है, या अगर आप समझती हैं कि आप माहिर हैं इस खाना पकाने में, तो फिर वहाँ क्यों बैठी हमें कॉल कीजिए 0514102357 और इस प्रोग्राम का हिस्सा बन जाइए। क्या पता किसी प्रोग्राम में हम आपको बुला लें एज अ सुपर शेफ और आप इसका हिस्सा बन जाएं। तो जनाब स्पॉन्सर का शुक्रिया अदा कर दूँ मैं सबसे पहले, फौजी सुप्रीम कुकिंग ऑयल और वनस्पति बनाने वाले जिन्होंने हमें आज स्पॉन्सर किया। हमेशा की तरह से कुकिंग ऑयल भी है, इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल से पाक की तेल है, वेस्ट ट्रीटेड है, विटामिन ए और डी है, और इसको इसमें खाना बनाने के बाद हैवीनेस का एहसास नहीं होता है। इसके अलावा 4102357 वो तमाम बच्चा पार्टी जो किस वक्त हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, रोज़ा रखा है? कहाँ रखा है? चिड़िया वाला रोज़ा रखा है जो अलमारी में रखा जाता है वो रखा है? अच्छा पूरा रोज़ा है, तो ऐसा करें कॉल करके बताएं, जैसे कल इंशाल ने कॉल की कि कितने रोज़े हो गए हैं, रोज़े कैसे रखे, और अफ्तारी में क्या कुछ खाने को मिलता है। अच्छा अगर आप लोग रोज़े रख रहे हैं ना, तो सहरी पे या सहर के वक्त उठ के आपने कुछ ना कुछ खाना ज़रूर है, ये नहीं कि रात को खाना खा के सो गए और उसके बाद फिर खामोशी और उसके बाद फिर आप उठे सुबह के वक्त स्कूल चले गए जो अपने काम करने, ऐसा नहीं है। रोज़ा किसी काम से रोकता नहीं है, लेकिन एनर्जी का मिलना बहुत ज़रूरी है। तो जो खाना पीना है ना, वो सहर के वक्त आपने अच्छे तरीके से करना है, ताकि आपको जो थोड़ा सा डोज ऑफ एनर्जी है आप फील करें कि लो हो रहा है, वो पूरा होता रहे। 0514102357 हमारा नंबर है, और हम इस वक्त इंतज़ार कर रहे हैं अपने मेहमानों का कि वो पहुँचे, तो उनसे हम बहुत सारी बातें करें।
बड़े इंटरेस्टिंग मेहमान हैं, डिफरेंट फील्ड से हम मेहमानों को लेकर आते हैं। कोशिश करते हैं कि आपको ऐसे लोगों से मिलाएं जो कि अपने एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करें, मोटिवेशन दें, पॉजिटिव वाइब्स के साथ आएं, क्योंकि अच्छी कंपनी का होना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है। अच्छे दोस्त आपके इर्द गिर्द हों, अच्छे जो खाने भी पका सकते हैं वो भी अच्छे हों, है ना, वो भी बहुत ज़रूरी है। अच्छी आवाज़ हो भी बहुत ज़रूरी है, तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। मेरे ख्याल से सबसे बड़ा जो इशू होता है ना आजकल इस वक्त सैर के अफ्तार के करीब, वो खाने का होता है। क्या क्या बनाया जाए, किसी की कोई फरमाइश होती है, किसी की कोई फरमाइश होती है। तो इफ़ यू हैव अ गुड कंपनी जो फैमिली भी हो और दोस्त भी हो, तो फिर ये मसला आधा रह जाता है कि आप जो पकाते हो बेचारे मुँह बनाए बगैर जो है ना वो खा लेते हैं। तो 0514102357, जब तक समीना खाना तैयार कर रही हैं, तलिया कितने अरसे से आप जो है नात खानी कर रही हैं? मैं नात खानी बचपन से कर रही हूँ, मतलब स्कूल लेवल से कर रही हूँ। कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेती थी? कॉम्पिटिशन में बहुत हिस्से लिए मैंने, मिली नगमा हो गया, नात हो गया, सिंगिंग हो गई। आई हैव ऑलवेज बीन ऑन द स्टेज। तो आजकल के जो नए नात खाने में से कौन सा आपको कौन अच्छा लगता है, इंस्पिरेशन है किसी से? नए बहुत हैं आजकल, बहुत अच्छे अच्छे नात खान हैं, लेकिन जो मेरी इंस्पिरेशन है वो अलहाज खुर्शीद अहमद साहब हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल। और मेरे जो फेवरेट है ना वो कारी वहीद जफर काजमी हैं, जिनके बारे में अभी रिमर भी थी खुदा ना खास्ता उन्हें कुछ हो गया, हालांकि उनके छोटे भाई का इंतकाल हुआ था। सोशल मीडिया का नुकसान ये है कि लोग बिला तस्दीक किए ना, कोई तस्दीक नहीं करते और वो खबरें जो है वो आगे फैला देते हैं, और खास तौर पे जो है ना व्हाट्सएप ग्रुप में जो खबरें फैली होती है ना उस पर बिल्कुल भरोसा नहीं करना है आपने। तो जी मेहमान हमारे पहुँच चुके हैं, तो हम उनको चाहेंगे कि वो तैयार हो चुके हैं तो यहाँ पहुँचे, हमने उनसे बहुत सी बातें करनी है, गप लगानी है, कि उससे पहले एक कॉलर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैंने मुराद बात कर रहा हूँ लाहौर से। मुराद भाई लाहौर से, कैसे हैं, कैसा है मौसम लाहौर का, कैसे गुजर रहे हो? मौसम ठीक है, बारिश हो रही थी, अब नहीं हो रही। बारिश नहीं हो रही? अच्छा, हो रही है अब धूप निकली हुई है। अच्छा चले, हो जाएगी थोड़ी देर बाद। क्या कहेंगे? बस आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखते हैं, बहुत अच्छा है, देखते हैं हम। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सवाल का जवाब देना चाहेंगे? जी सवाल का जवाब मैंने देना है। बताइए अपना सवाल पूछे कौन सा? सवाल पूछू कौन सा? जी सवाल मैंने आपसे किया था कि वो कौन सी नमाज है जिसकी अजान नहीं होती? नमाज जनाजा। ठीक है सही है या नहीं आपको प्रोग्राम के एंड में पता चलेगा, लेकिन कॉल करने का बहुत शुक्रिया। और मुराद क्या करते हैं आप? जी आप क्या करते हैं, पढ़ते हैं, जॉब करते हैं? मैं जॉब करता हूँ बीकानेर स्कूल में ना, ऑफिस बॉय की। वंडरफुल जी, बहुत शुक्रिया मुराद कॉल करने का आपका। सवाल हमने आपसे किया, पैसिव पार्टिसिपेशन होनी चाहिए, कि वो कौन सी नमाज है जिसकी अजान नहीं होती है। ये सवाल जो है ना बेसिकली आपकी मेमोरी को रिफ्रेश भी करते हैं, और इसके अलावा जो बच्चे सीखना चाहते हैं दीन के बारे में जानना चाहते हैं, तो एक कंपटीशन का मोटिवेशन देके उनको हौसला देके हम ये सवाल करते हैं। अटेम्प्ट जरूर कीजिए, अगर गलत होगा तो आपको सही जवाब बता दिया जाएगा, लेकिन मकसद ये कि हम थोड़ा सा सीख सकें दीन के हवाले से। तो जनाब शुक्रिया अदा करना है मुझे तमाम स्पॉन्सर्स का। इसके अलावा वो तमाम लोग जो प्रोग्राम देख रहे हैं और प्रोग्राम को ज्वाइन करते हैं, आपकी जो शिरकत का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे साथ रहते हो तो ज़रा मज़ा आता है। मेहमान अगर हमारे पहुँच गए हैं तो मैं चाहती हूँ कि वो भी आ जाएँ। एक फिर कॉलर जी, वेरी गुड जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, राजा मुश्ताक रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ। मैं कौन बात करें? राजा मुश्ताक रावलपिंडी। राजा साहब रावलपिंडी से, जनाब कैसे हैं, खैरियत से? अल्लाह की शुक्र ठीक-ठाक, मैंने भी को क्या करी है। जनाब क्या कहना चाहेंगे? माशाल्लाह अच्छे रोजे गुजर गए, अल्लाह पाक ने करनवाजी की है। अच्छा, अल्लाह पाक ने बड़ी करनवाजी की है, रोजे बड़े अच्छे गुजरे हैं, अल्लाह का शुक्र है। उम्मीद है की और भी अच्छे गुजर जाएंगे, शुक्र अल्लाह का। तो शाम को रात को जो है ना अफ्तारी के बाद रोटी तो नहीं खाई जाती है, कम खाई जाती है, कोशिश करते हैं कि खा लो। अच्छा, मतलब एक रोटी खा लेता हूँ कोशिश करके। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो सुबह जो होती है वो एक टू डेढ़ दो रोटियां खा लेता हूँ। चलें ये भी अच्छी बात है, हजम हो रहा है खाना, तो इससे बड़ी नेमत को हो नहीं सकती। हजम हो जाता है फिर जो है ना। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, थैंक यू सो मच जी। कॉल का जवाब मैं देने जा रहा हूँ, मुझे इनकी आवाज समझ नहीं आ रही है। मैं कह रहा हूँ सवाल का जवाब देना चाहता हूँ। अच्छा, सवाल का जवाब देना जी, बताइए बताइए। वो जो है ना नमाज जनाजा है। ठीक है, ठीक है जी, प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे कि आप राजा साहब ठीक है, सही जवाब आपका है कि नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। तो हम इनकरेज करेंगे तमाम देखने वालों को कि पार्टिसिपेट करें प्रोग्राम में, कॉल करें। और यहाँ पे हमें छोटा सा ब्रेक लेना है, मैं जाके मेहमानों को रिसीव करती हूँ। बड़े इंटरेस्टिंग मेहमान हैं, बहुत बोलते हैं, बहुत मजा आएगा, हमारे साथ रहिए। लेट्स टेक अ स्मॉल ब्रेक, वापस आते हैं, आप देखें रमजान शादमान।
विधायक रमजान शाहदवाद ने खुश आमदेद कहते हैं आपको, और मैं सोच रही थी इतने में आप लोगों की एंट्री हो गई कि इतना प्यारा सेट लग रहा है, क्यों खास बात है? खास बात यह है कि बड़ी प्यारी प्यारी मेहमान बैठी हुई है, और जिसे कहते हैं ना कि आज विभिन्न ओरिएंटेड किस्म का हम रमजान शाहदवाद करें। समीना जो है कुकिंग कर रही हैं, तलिया जो है नात खानी के लिए मौजूद है, और इसके अलावा दो बड़ी प्यारी सी मेहमान आई हुई हैं। एक तो है जी जिनका पिछले कई साल से वो तालीम के शोबे से वाबस्ता है, ट्रेनर भी हैं, एक स्कूल को हेड भी कर चुकी हैं, और अभी भी बेचैन थी अब क्या करूँ अब क्या करूँ। तो मैं मिलाना चाहूँगी आपको एक ऐसी मेहमान से जो बड़ी पॉजिटिव वाइब्स लेकर आई हैं। वेलकम करते हैं जी सोनिया शेख को। अस्सलाम वालेकुम सोनिया। वालेकुम रिदा। मुबारक। खैर मुबारक। बहुत प्यारी लग रही है। जजाक अल्लाह। ये आपका नूर है जो इधर अरे ट्रांसफर हो गई। ये तो बात दिल जीती ना, बस बात खत्म हो गई है। उनके साथ बैठी है जी एक पॉलिटिकल वर्कर हैं और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं विमेन विंग की, पाकिस्तान तरीके इंसाफ से इनका ताल्लुक है। अपनी जर्नी के हवाले से बात करेंगी। ये भी बहुत हसीन लग रही हैं और बड़ी मजेदार ये बातें करती हैं। पहली दफ़ा इनसे मुलाकात का मुझे आज मौका मिला है। वेलकम करते हैं जी लुबना आदिल को। अस्सलाम वालेकुम लुबना। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं रिदा? बिल्कुल ठीक ठाक। वेलकम कहेंगे जी आपको भी, रमजान मुबारक। शुक्रिया जी। कैसे गुजर रहे हैं आप दोनों के रोजे? बिजी बिजी? वेरी बिजी। बहुत ज्यादा बल्कि आई थिंक रमजान एक इतना खूबसूरत महीना, एक हमें इतना खूबसूरत तोहफा मिलता है अल्लाह ताला की तरफ से कि अब पहला अशरा कैसे ख़त्म हुआ पता ही नहीं चला। देखें इतना माशाल्लाह जल्दी जल्दी गुजर जाता है। इफ्तारी और सहर के बीच में इबादत का सिलसिला जारी रहता है। बिल्कुल, बिल्कुल, तो बहुत ही प्यारा महीना है और बहुत जल्दी गुजर। बड़ा अच्छा मौसम वाला मैंने रखा पूरे इस बार, बहुत रहमत है जी। बिल्कुल, जितना रौनक ही होता है ना उतना तेज़ी से गुजर भी रहा होता है, और ये कि जो मसरूफियत है ना वो ग्रां नहीं गुजरती बल्कि खुशी से ये मसरूफियत इंसान अडॉप्ट कर रहा होता है ना। अच्छा, खवातीन की खासियत ये है कि वो अपने चेहरे के पीछे बहुत सी बातों को छुपा लेती हैं, मेकअप के अलावा भी। हमें ये खासियत होती है कि बिहाइंड द सीन हमारी लाइफ में कुछ भी हो रहा हो, सामने जब आती है ना तो हंसती मुस्कुराती है ना, हैप्पी गो लकी वाला सीन चल रहा होता है। तो आज ऐसी कुछ कहानियाँ मेरे पास भी हैं। मैं चाहूँगी कि दोनों अपनी अपनी जर्नीज बताएं। आपका ताल्लुक तालीम के शोबे से है और आप खुद भी एक माँ हैं और लुबना भी खुद एक मदर मी हैं और एक पॉलिटिकल वर्कर हैं, तो ये किस तरह से मैनेज करते हैं आप दोनों? पहले कौन बताएगा? आप बताएं। थैंक यू। एक सेकंड मैडम, नाराज नहीं होइएगा, प्रिंसिपल हैं? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। अच्छा नहीं, कॉलर हैं असल में एक। अरे जरूर जरूर। जी अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम। अस्सलाम वालेकुम जी, पिशावर से बात कर रही हूं, मिसेस फजल। कौन बात कर रही है, कहां से? पिशावर से मिसेस फजल। पिशावर से मिसेस बदर, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया, आपकी ट्रांसमिशन बहुत अच्छी जा रही है। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपके सवाल का जवाब देना चाहूंगी। जी बताइएगा। एक तो ये कि जो बच्चे के कान में अजान दी जाती है। अच्छा ठीक है, पैदाइश के वक्त की बात कर रही हैं आप? जी जी। और दूसरे किसी मुसीबत तकलीफ के वक्त, जलजला वगैरह के वक्त भी अजान दी जाती है। ठीक है ठीक है। आपने सवाल मेरा सुना था कि वो कौन सी नमाज है कि जिसकी अजान नहीं होती? नमाज या आपने कहा अजान जिसकी नमाज नहीं होती? नहीं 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 नहीं, देखो मुझे भी कंफ्यूज कर दिया आपने। अभी देखिए आप स्क्रीन पे आपको नजर आएगा उसकी अजान नहीं होती है। नमाज जिसकी अजान नहीं होती है। जी जी, ये नमाज खुशबू वगैरह होती है। चलिए ठीक है, मिसेस बदर ने हमें कॉल किया पेशावर से। फजल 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 फजल। और रोजे कैसे गुजर रहे हैं आपके? तैयारी होगी इफ्तारी की कि हो रही है? बस तैयारी चल रही है, साथ साथ काम कर रही हूं आपको और साथ उसकी अपनी तैयारी भी चल रही है। चलिए जी, बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया, थैंक यू सो मच। सवाल हमने आपसे किया है, इसका आपने जवाब देना है कि वो कौन सी नमाज है कि जिसकी अजान नहीं होती। ठीक है, फजल ने मुझे भी कंफ्यूज कर दिया, तो मैं दो दफा देखा, मैंने कहा हाँ मैंने सही सवाल पूछा है। हाँ जी, कमिंग बैक टू आवर गेस्ट, सोनिया जी बताइए। ऐसे तो फ्लैशबैक में नहीं जा सकती हूँ, मगर मुझे लगता है अपने बच्चों को पालते पालते मैं भी बड़ी हो गई हूँ और इतना कह लें कि एजुकेशनल एक्सपीरियंस था कि पता ही नहीं चला। और अपने बच्चे भी और स्कूल के बच्चे भी हमारे बच्चे होते हैं, उन सबको भी उनकी काउंसलिंग करते, उनको बनाते, उनको ग्रेजुएशन तक पहुँचाते पहुँचाते टाइम का पता ही नहीं चला, तभी तो लगता ही नहीं है कि मैं किस उम्र की हूँ। तो उम्र जस्ट नंबर, कहाँ कैसे कब?
मैं तो ये कहती हूँ रिदा कि जब हम सुबह उठते हैं तो हम हर रोज पैदा होते हैं। सही बात है, हाँ। हम हर रोज जीते हैं, हम हर रोज पैदा होते हैं, तो एज का क्या कहना। तो रोज अपने आपको हैप्पी बर्थडे टू मी बोलना चाहिए, बोलना चाहिए। और ख्वातीन को तो खास तौर पे, बिल्कुल, उनको अपने आप को बहुत ज्यादा लुक आफ्टर करना चाहिए। ये मेरा मैसेज है अपना। अच्छा, आज एक मैं अहद करके आई थी लास्ट टाइम रिदा के शो पे, हाँ। हमने बातें की तो हमें एक कॉलर ने अपना ओपिनियन शेयर किया कि आप लोग कौमी जुबान में बात करें, हाँ। तो आज मैंने रात की थी प्रैक्टिस, रोजा खोलने के बाद मैंने प्रैक्टिस की कि इस दफा हमने अपनी कौमी जुबान में बात करनी है। बड़ी अच्छे अंदाज में आप बात कर रही हैं, बहुत अच्छा बोल रही हैं। हालांकि आपने अधिक फ्रेंच पढ़ी है और इंग्लिश जुबान में आपको बुरा हासिल है। उर्दू तो मैंने पढ़ी ही नहीं, मैंने फ्रेंच रखी हुई थी एज एन ऑप्शनल, और उसके बाद मैंने म्यूजिक ले लिया, तो आई थॉट मैंने समझा कि मैं गिटार सीखूंगी, लेकिन क्लास में जब गई तो सितार। ओहो, देखो डेस्टिनी, तो फिर मैंने सितार बजाना। क्या बात है, तो इस फन के साथ आप मेरे मॉर्निंग शो में फिर आ पाएंगी। जरूर जरूर, है ना। लुबना आप बताइए, आप सासी वर्कर है, खामोश बैठी है, अजीब सा नहीं लग रहा आपको? हाँ जी। नहीं, आज वैसे भी पीटीआई के लिए खुशी का दिन है, क्योंकि इलेक्शन अनाउंस हो गए हैं, तो मैंने कहा कि आप लोगों को मैं मौका दूं, मैं तो ओवरवेल्म्ड हूं इसको। जी जी जी, बिल्कुल। मेरी जर्नी इस तरह से स्टार्ट हुई कि मेरी शादी बहुत अर्ली एज में हो गई, मैं बचपने की शादी थी आप समझ लें, उसके बाद बच्चे और साथ, लेकिन मैंने अपनी स्टडी भी कंटिन्यू रखी, मैंने साथ साथ अपनी फैमिली को भी रन किया। पीटीआई में तो मेरे ख्याल में जिस दिन खान साहब ने पीटीआई की बुनियाद रखी उस टाइम बच्ची ही थी मैं। अच्छा। लेकिन ये कि उस दिन से मैं पीटीआई की एक्टिव मेंबर, तो उस टाइम एक्टिविटीज़ तो नहीं होती थी, लेकिन ये कि बाय हार्ट मैं पीटीआई उसी दिन ही ज्वाइन कर ली थी। फिर उसके बाद मैं डीए खान से ताल्लुक़ रखती हूँ। अच्छा। वो काफ़ी कंजर्वेटिव वहाँ पे माहौल है, लेडीज़ का इतना ओपनली पार्टिसिपेट नहीं कर पाती। अब तो वैसे हालात काफ़ी बदल गए हैं, लेकिन उस टाइम में 96-97 में तो बहुत ही रिजर्व हालात थे वहाँ पे, और इस तरह का माहौल नहीं था। लेकिन जी, खान साहब ने वहाँ से इलेक्शन की कैंपेन स्टार्ट, मतलब फर्स्ट इलेक्शन जो कॉन्टेस्ट किया था वो डी खान से किया था खान साहब ने। और फिर मैं छोटे छोटे बहन भाई को लेके, उस टाइम मेरी शादी भी नहीं हुई थी, बच्ची थी मैं, और पता भी नहीं था, लेकिन डोर टू डोर कैंपेन कर डाली। आपका फैमिली बैकग्राउंड में सियासत है? नहीं, फैमिली में किसी नहीं। हाँ, मेरे अब्बू बहुत ज़्यादा पॉलिटिशियंस को फॉलो करते थे, उनके दोस्त वगैरह पॉलिटिशियंस थे। और फिर ये है कि हमारे घर में सियासत बहुत डिस्कस होती थी, न्यूज़पेपर डेली आता था, तो मैं बहुत छोटी थी और मैंने ना न्यूज़पेपर, मतलब जंग अखबार आया करता था हमारे यहाँ, और मैं वो पूरा चार्ट लेती थी जी। और उसके बाद जब फोर्थ फिफ्थ में बच्चे गुड़िया और इस तरह की चीज़ों से खेलते हैं, मैं पाकिस्तान के आइन को डिस्कस करती थी अपने अब्बू के दोस्तों के साथ बैठ कर। चीज़ें होती हैं, बिल्कुल। मैं ये कहती हूँ कि मैं अगर अपनी मेमोरी बचपन से ही रिवाइंड करूँ ना और चेक करूँ, तो मैं शायद बाय बर्थ पॉलिटिशियन ही थी। होता है, बिल्कुल जी, ऐसा होता है। हाँ, और फिर जब खान साहब ने एक बाकायदा, मतलब हमारी जो पीटीआई जब अपने पाँवों पे खड़ी हुई और मजबूत हुई 2011 में, मतलब जब हमारा मीनारे पाकिस्तान पे जलसा वगैरह भी हुआ, ठीक, 12 में, तो उससे पहले साल डेढ़ पहले पॉलिटिकली, हाँ ये था कि जब मैं अपने घर की कभी ग्रॉसरी करने गई हूँ, कभी मुर्गी वाले के पास गई हूँ, तो मैं हर बंदे को ना मोटिवेट करती थी। अच्छा, कि आपने पीटीआई को, हालांकि खान साहब को उस टाइम उनकी फॉलोअरशिप इतनी नहीं थी, और लोग उनको नहीं उस तरह से मतलब जानते थे या उतना नहीं सुनते थे, या वो ये समझते थे कि ये तो कोई ख्वाबों की दुनिया की बातें करते हैं और करप्शन क्या होती है, लोगों को काम करना शुरू किया पर्सनल कैपेसिटी। जी जी जी, ठीक है, जिनकी बातों को आगे बढ़ाएंगे। मैंने कहा था बड़े इंटरेस्टिंग मेहमान है आपसे, मैंने जो बात की थी ना पूरी होती है, वो पूरी तहकीक की बात में करती है। कॉलर के प्रोग्राम में शामिल करें जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बोल रहे हैं? रिदा आंटी समझ आया मुझे खाली। मोतसिम बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। मोतसिम इस्लामाबाद से? अच्छा, क्या हाल है? ठीक। घर में सब ठीक है? जी ठीक है। रोजा रखा? कहाँ पे रखा है? पेट में रखा। अच्छा, मैंने कहा अलमारी में रख के भूल गए हो। आप पढ़ते हो बेटा? जी। कौन सी क्लास में? टू में। क्लास टू में? इतना बड़ा बच्चा कॉल कर रहा हमें। अच्छा, मैं 7 साल का हूँ। क्या हूँ? मैं 7 साल का हूँ। 7 साल?
अच्छा 7 ईयर्स के 7 साल के, मतलब मैं 60 साल को क्लास 2 में पढ़ता हूँ। मैंने कहा वाह क्या कॉम्बिनेशन है। अच्छा बेटा और क्या कहना है आपने, मामा ठीक है आपकी? जी मैं ना करो सवाल का जवाब बताओ, जल्दी से बताओ। जबरदस्त जबरदस्त, थैंक यू बड़ा। आपको जवाब किसने बताया कि आपको खुद से आता था? खुद ही आता था। जी नहीं चलो थैंक यू सो मच बेटा। आप एंड में बताएंगे कि आपने सही जवाब दिया है कि नहीं। आपको पता है आज हमारे प्रोग्राम में एक टीचर भी बैठी हुई है। हेलो डर के मारे वो चले गए भी क्लास नहीं, उसे डर लगा कि यहाँ भी क्लास लगने वाली है, यहाँ भी क्लास ना हो जाए। अच्छा वंस अ टीचर इज ऑलवेज अ टीचर, वंस अ पॉलिटिशियन ऑलवेज अ पॉलिटिशियन, हमारी हमारी वो खून में चीज शामिल हो जाती है। तो पर्सनल लाइफ में भी है, मैं सुनिया नहीं मान रही मेरी बात से ना? नहीं देखिए वो तो इनबिल्ट आ जाता है, जहाँ आप देखते हैं कि आपके ज़रूरत है कोई आपकी कंट्रीब्यूशन की इतने एक्सपीरियंस के बाद, तो क्यों ना वो शेयर करें। और टीचिंग एक ऐसा आप कह लें प्रोफेशन है जो कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक प्रोफेशन है, तो इट्स अ वेरी पायस। फिर अंग्रेजी पर स्विच कर जाती हूँ, नहीं टर्न कर लें, नहीं नहीं टर्न टर्न, तो ये बड़ा एक सदका जारिया होता है। बिल्कुल, से, बिल्कुल अपने इल्म को आगे तक पहुँचाना, हमने महदूद नहीं रखना। तो मेरे तो जॉब आप कह लें कि टीचिंग के अलावा ये थी कि अ लीडर क्रिएट्स मोर लीडर्स। बिल्कुल से, मेरी स्टाफ ने आज प्रिंसिपल्स बन गई हैं मेरी टीचर्स। अच्छा ट्रेनिंग भी देती ना? जी मैं ट्रेनिंग भी दी और बल्कि कई तो सीईओस बन गई अपने स्कूल्स भी ओपन कर लिए माशाल्लाह। एंड आई एम मैं उन पे बहुत फख्र करती हूँ, आई एम वेरी प्राउड ऑफ। तो ऐसा नहीं होता जैसे आप भी हैं, आपके पॉलिटिकल वर्कर्स आपके पास भी आती होंगी जिनको हम ट्रेन करते हैं, आप लोग ट्रेन करते हैं तो वो आगे निकल जाए, तो आप डिप्राइव फील नहीं करती कि मैं पीछे रह गई? नहीं, उनकी सक्सेस इज माय सक्सेस। मैं तो बहुत देखिए वो तो फिर गलत बात है ना, आप अपने फिर एक्सपीरियंस और अपने प्रोफेशन के साथ मिलावट कर रहे हैं। लुबना क्या कहेंगे आप? जी नहीं मेरे ख्याल में अगर ये जेलिसी और इनसिक्योरिटीज हो ना कि कोई आपसे आगे निकल रहा है तो मेरे ख्याल में नहीं, और फिर हम इसको एज अ कम्पिटिशन ही लेके चलते। मेरे ख्याल में खान साहब एक बात करते हैं कि सिर्फ जानवर गैर सियासी होते हैं, हर बाशऊर बंदा कहीं ना कहीं अपने मुल्क की अपने इर्द गिर्द की माहौल को अपने इन्वायरमेंट को चीज़ों को देख रहा होता है और जज कर रहा होता है, और उसको राइट और रॉन्ग का कहीं ना कहीं समझ आ रही होती है कि हमारी सोसाइटी में क्या गलत हो रहा है, हमारे क्या हकूक हैं, हमारे क्या फ़राइज़ हैं, ये सारी चीज़ें सियासत ही तो हैं। और उसके बाद ये कि हम लोग तो मेरे ख्याल में मैंने तो इसको एक कॉज समझ के किया, और खान साहब चूंकि एक बहुत ही साफ सुथरे और हर तरह की गलत चीज़ों से एक पाक साफ पर्सनैलिटी थे, तो उनको इस वजह से फॉलो किया कि हमारा मुल्क बदलेगा, हमारे मुल्क में बेहतरी आएगी। जो हम 70 सालों से जो परेशानियां जो चीज़ें देख रहे हैं, मतलब जो नाइंसाफियां देख रहे हैं, खान साहब आके उसको सुधारेंगे संवारेंगे, हमारे बच्चों के लिए हमारे फ्यूचर के लिए कैसा मुल्क बनेगा जिसमें सब लोगों को आज़ादी होगी, सब लोग अपने सुकून आराम से अपनी ज़िंदगियों को गुजार सकेंगे और एक अच्छा एक हेल्दी इन्वायरमेंट होगा। एक जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो हम मैंने तो एक कॉज समझ के किया और कभी भी इसको एज अ कंपटीशन नहीं देखा। और आप मतलब मुझे खुद हैरत होती है कि मैं इतनी मासूम थी कि मैं 20-22 साल से पॉलिटिक्स में, और मुझे मतलब बहुत मतलब कोई लालच नहीं था अपने लिए कि मेरे मुझे कुछ मिल जाए, सिर्फ यही था कि खान साहब किसी तरीके से आ जाए वजीर आजम बन जाए और हमारे मुल्क के लिए बेहतरी हो जाए। जी आवाम की खिदमत करने के लिए कोई कुर्सी का होना क्यों जरूरी है, हम लोग वैसे नहीं कर सकते काम? नहीं मेरे ख्याल में देखिए ना, अगर एक लेमैन है मेरे अख्तियार क्या है, कुछ भी नहीं है, आपके अख्तियार कुछ भी नहीं है, लेकिन जब आपके पास एक सीट होती है, कुर्सी होती है, एक अथॉरिटी होती है, अख्तियार नहीं है सॉरी एक आम पाकिस्तानी की कोई इख्तियार नहीं है। नहीं आप देखिए ना हमारी सोसाइटी में हमें क्या हकूक मिल रहे हैं, हम तो अपनी बेसिक नीड्स के लिए भी नहीं कह सकते ना, अपनी बेसिक नीड्स के लिए आवाज़ बुलंद कर सकते हैं ना, हमारी सुनवाई होती है ना, हमें कोई एक चाहे अगर हम पुलिस के पास भी किसी कोई अपनी बेसिक राइट्स के लिए जाए ना तो एक्सप्लॉइट ही होते हैं। और इसी तरह से हर जगह पे जब आपके पास सीट होती है, आपके पास एक अथॉरिटी होती है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो तभी आप अपनी जिम्मेदारियों को ऐसे तरीके से सरंजाम दे सकते हैं। ठीक है जी, इनकी बात को बिल्कुल हम इस पर एग्री करते हैं, लेकिन क्या वजह है कि हमें भूल जाते हैं एक आम इंसान को, इससे भी हम बात करेंगे हम, लेकिन हम बड़े पॉजिटिव वे में बड़े हंसते खेलते हम सियासत को डिस्कस करेंगे। कॉलर है जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
कैसे हो जी? ठीक हो? बिल्कुल ठीक ठाक जी, आप सुनाए, खैरियत से? ठीक है, शुक्र है अल्लाह का करम है जी। मर्दान से बात कर रहा हूँ, सैयद बादशाह। कहाँ से कॉल करें? मर्दान से जी। मर्दान से, अच्छा भाई, कैसे गुजर रहे हैं आपके रोजे? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे गुजर रहे हैं, मौसम भी माशाल्लाह बहुत अच्छा है, शुक्र अल्लाह का, खास करम है अल्लाह का इस दफा। जी क्या कहना चाहेंगे? तो बस माशाल्लाह प्रोग्राम भी आपका बड़े शोर से देख रहा हूँ, बहुत अच्छा जा रहा है। बहुत शुक्रिया। तो ये जवाब देना चाह रहा हूँ इसका, सवाल का बताइए। नमाज जनाजा में होता है कि अजान नहीं होता है? अच्छा ठीक है ठीक है, प्रोग्राम देखते रहिए, एंड में आपको हम सही जवाब बताएंगे और सही नाम भी बताएंगे। आपने नाम भाई क्या बताया था, दुराई का जरा नाम? ओए चलेंगे मेरे ख्याल से, मुझे नाम इनका फिर से बता दीजिएगा, मर्दान से उन्होंने कॉल की थी। दूसरी तरफ हमारे खाने कहाँ तक पहुंचे, समीना नजम बताएंगी। समीना जी, ये पिज्जा पार्सल तो मैंने रेडी कर दिए, सिर्फ फ्राई करने हैं। अच्छा, और ये मैं फौजी वनस्पति कुकिंग ऑयल में यूज करूंगी फ्राई के लिए। ठीक है, कोलेस्ट्रॉल से पाक है और यूएसटी। अगर मैं इनके पास चली जाऊं तो उनके इंग्रेडिएंट्स हम डिस्कस कर लें। हाँ, है ना, अगर मैं आपके पास आ जाऊं तो फिर हम जो है मैं सबको दिखा दिखा के जरा थोड़ा तंग करूंगी ना, क्या कुछ बन रहा है हमारे पास। पहले हम आ जाते हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ फॉर द फर्स्ट रेसिपी। और ये सही, अच्छा ये जो गुजरने का है ना, ये हमारा टेस्ट है कि हम कितने फिट हैं। अच्छा पहले क्या है जी हमारे पास? ये पिज्जा पार्सल है। पिज्जा पार्सल जी, ये है जी। जी जी, इसके लिए हमने क्या कुछ यूज़ किया है? इसमें हमने सॉसेजेज हैं, ऑलिव्स हैं, चिकन है, ठीक, और टिक्का मसाला है, अनियंस हैं, कैप्सिकम, ठीक, और चीज़ है। और जो इसका कवर बनाया, किस चीज़ से बनाया? कवर वो मैंने अंडे से और फिर कोटिंग क्रम से की है। ठीक है ठीक है जी, ये चिकन ब्रेड का सामान, चिकन ब्रेड का सामान जी। अच्छा ये जो है आप कितनी देर में तैयार हो जाएगा ये हमारा? ये बस इसे तो फ्राई करना है। ठीक है जी, इसे फ्राई करना है। और थोड़ा सा मुझे इसकी कोटिंग के बारे में समझा दें कि अगर मुझे इसकी कोटिंग बनानी है, जैसे कि ये है लेयर सी, जो किस तरह से बनाऊंगी मैं? मैदे कैसे बनाई है? नहीं नहीं, मैदे से नहीं, मैंने पहले अंडे में डिप किया इसे, ठीक है, और उसके बाद ये क्रम्स लगाए, ब्रेड क्रम्स, बस दैट्स इट। हाँ अच्छा, खुलेगा तो नहीं ये वर्क? नहीं नहीं खुलेगा, तो ये जो वर्क पैक मैंने ऐसे किया प्लस का निशान बना के। ये जो है ना, ये किस तरह से बनाया आपने, जो लेयर है ये किस चीज की लेयर है? ये पट्टी, जो समोसा पट्टी। वही तो मैं पूछ रही हूँ। नहीं नहीं, समोसा पट्टी। अच्छा जी जी, जो समोसा पट्टी रेडीमेड मिलती है उसके अंदर आपने फिलिंग की है? फिलिंग की है मैंने जी, प्लस बनाकर साइन बना के ना, फिर अंदर फिलिंग करके और डीप फ्राइंग करेंगे जी। डीप फ्राई करेंगे तो ये तो हम बच्चों को स्नैक्स वगैरह में भी दे सकते हैं। हाँ, बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे बहुत पसंद करते हैं इसे ना। सोनिया आप शिकायत करी थी कि बच्चे, माएं जो है थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबल होती हैं स्नैक्स के वाले जी। रिदा, ये एक बड़ा कह लें कि इम्पोर्टेंट पॉइंट था जो मैंने सोचा था कि आज हम जरूर डिस्कस करेंगे, कि जितना मेरा करियर का एक्सपीरियंस रहा है उसमें मैंने ये देखा है कि कुछ मदर्स बच्चों के लंच बॉक्सेस पे बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देती हैं, और उनको या डीप फ्राइड और या फिर ये जंक फूड जो है वो स्कूल में साथ में भेज देती हैं, जबकि वो उनके ग्रोइंग अप ईयर्स होते हैं जिसमें उनको फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की अगर शुरू से आदत डाली जाए तो ज़रूर बच्चे इंजॉय करके खाएंगे। और जिस तरह हमारी शेफ़ साहिबा ने उसको पिज्ज़ा पार्सल की तरह बनाया, उसमें कैप्सिकम भी डाला है, उसमें हाँ। आप ऑलिव्स और इस तरह की नरिशमेंट वाली चीज़ें डाल के एक अच्छा सा बच्चों के लिए एक मील प्रिपेयर करके स्मॉल क्वांटिटीज़ में, साथ में एक एप्पल हो, साथ में कुछ थोड़ी सी कॉर्न हो या कुछ भी जो जितना भी हेल्दी हो, इवन जितनी आपकी हैसियत है अंडा पराठा भी दे सकती हैं, मगर छोटे साइज में या उसको बीच में से स्लिट करके मदद दे सकती हैं, मगर डिस्करेज, हाँ जी, फ्रेंच टोस्ट के स्टार्स बना दें, हार्ट्स बना दें कि बच्चे शेप्स के तौर पे खा लें। तो शिकायत जो है ना वो बच्चों से नहीं, इस दफा माओं से है कि थोड़ा सा ना ये सुस्ती पना जो है ना वो साइड पे कर दें। नाश्ते जो बच्चों को आप स्नैक्स देती हैं, जो आपको लंच होता है बच्चों का, थोड़ा सा हेल्दी होना चाहिए, हेल्दी होना। समझ नहीं आ रहा क्या बनाना है तो समीना ने आज बनाए हैं पिज्जा पार्सल्स। मुझसे बोला नहीं जा रहा कितने मजे खुशबू यहाँ पर आ रही है। वापस अभी जगह पर जाऊंगी, लेट्स टेक अ स्मॉल कमर्शियल ब्रेक, वापस आते हैं। आप देख रहे हैं क्या देख रहे हैं? रमजान शाहजहान।
वेलकम बैक टू रमजान शादमान, और आपसे हम बात करें, मेहमानों से भी बुला रहे हैं, खाने हमारे रेडी हो रहे हैं, और तलिया जो है नाथ खां मौजूद है, वो भी आपको नाथ सुनाएंगे अपनी प्यारी से आवाज़ में। मेरे साथ मौजूद हैं, तालीम के शोबे से वाबस्ता हैं, पिछले कई सालों से ट्रेनिंग भी देती हैं, और इनका कहना है कि बकौल इनके कि इनके जो शागिर्द हैं वो CEOs तक बन चुके हैं। सोनिया शेख इनका नाम है, बड़ी पॉजिटिव पर्सनालिटी है। उस्ताद का पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज बच्चे की मेंटल ग्रोथ से मुझे लगता है कि रुक जाती है। उनके साथ बैठी हैं, पॉलिटिकल वर्कर हैं और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं PTI से, इनका ताल्लुक है वुमेन विंग को, यहाँ पे ये संभाल रही हैं, लुबना आदिल। अब मैं जानना चाहूँगी कि आप लोगों के डिफरेंट रोल्स हैं, आप माएँ भी हैं, घरों को भी देख रही हैं, बहन बेटी बीवी मुख्तलिफ रोल होते हैं, रमज़ान में ये सब थोड़ा सा मिंगल कर जाता है, तो कैसे सुलझाते हैं ये गुत्थी? ये बात है, हम लोगों पे ज़्यादा जिम्मेदारी पड़ जाती है क्योंकि हमारे खुद के भी रोज़े होते हैं और हमें ज़्यादा से ज़्यादा लालच होता है कि इस महीने में हम भी उतनी इबादत कर सकें। जैसे पहले मैंने स्टार्ट में इंट्रोडक्शन में ही बोला था कि ये जो महीना है ये हमें अल्लाह ताला की तरफ से एक तोहफ़ा मिला होता है, तो जितनी इबादत की जाए उतनी ही कम लगती बिल्कुल है। बिल्कुल सही। अच्छा, उसमें यह कि ऑब्वियसली हमने सहरी में भी उठना है और सुबह बच्चों को स्कूल्स के लिए भी तैयार करना है, उनको भी भेजना है, जिनके हस्बैंड जॉब पे जाते हैं उन्होंने भी भेजना है, तो नींद हस्बैंड को भेजा क्यों जाता है, खुद से नहीं जा सकते वो? नहीं चलने में तैयार हो गए नहीं, बच्चों के साथ एक जो बच्चों के अब्बा होते हैं ना वो सबसे बड़े बच्चे होते हैं। हाँ बिल्कुल सही बात है। तो इसलिए हम लोगों की जिम्मेदारी बढ़ जाती है, फिर इफ्तार की तैयारी और सबकी चॉइसेस को माइंड में रख के बनाना। बिल्कुल सही। तो ख्वातीन के लिए आई एम श्योर के अगले जहान में तो एक्स्ट्रा कोई मेरिट जरूर होंगे, रिवॉर्ड्स होंगे, क्योंकि मेरिट हो ना हो मेड होनी चाहिए वहाँ पे, काम पर एहसान हो जाए। अच्छा, हमारे तो 95 टाइमिंग्स होते हैं ना, पॉलिटिशियन के लिए तो कोई टाइमिंग नहीं। जी बिल्कुल, किसी टाइम भी कॉल आ सकती है, किसी टाइम पे भी हालात बिगड़ सकते हैं, जैसे कि आप पिछले 2-3 माह से देख रहे हैं कि PTI को तो इन्होंने बिल्कुल टोस पे रखा हुआ है और PTI वर्कर्स को भी। जाहिर है जब अगर कुछ गलत होगा तो फिर हम लोगों ने तो बाहर निकलना है, तो हमारी कोई टाइमिंग नहीं होती। हमने तो देखना है कि हालात सही नहीं है और जाहिर है हमने कोशिश करते हैं कि पहुँचे। हाँ, जब ये होता है कि समटाइम अगर खान साहब की तरफ से होता है कि नहीं आपने नहीं आना, तो फिर हम लोग कोशिश करते हैं कि ना जाएं, लेकिन बहरहाल चीज़ों को मैनेज करना पड़ता है। टाइम मैनेजमेंट जो है, जी बड़ा वाला बच्चा भी है, जी टाइम मैनेजमेंट जो है ना मेरे ख्याल में किसी भी प्रोफेशन में वो सबसे अहम है, तो इसी तरह से पॉलिटिक्स में भी टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। आप अपनी चीज़ों को सॉर्ट आउट कर सकते हैं, आपको पता है कि आप किसी भी टाइम निकल सकते हैं, या आप जो आपकी प्लानिंग है आप घर से बाहर जाएं तो आप एक दिन पहले उसकी तैयारी कर लें, कुछ चीज़ कुकिंग से लेके घर को मैनेज करने तक हर लिहाज से। अच्छा। और मैं एक चीज़ से ख़वातीन से मतलब इख्तलाफ करूँगी कि ये जो हम लोग रमज़ान को सिर्फ खाने पीने का महीना बना के और वो अपने आप को खपा डालती हैं, वो मतलब किचन में ही सारा दिन खड़े हुए होते हैं कि हमने डिशेज की भरमार कर दी ने। मेरे ख्याल में एक चीज़ ये चीज़ सुन्नत के भी खिलाफ है, एक बजट फ्रेंडली भी नहीं है, जितनी महंगाई है जी, और उसके बाद आप अनहेल्दी है आपके लिए। हमारे यहाँ मतलब पकौड़े समोसे तो मेरे ख्याल में लाजिम मलजूम है ना, कि वो रोज़ा है तो पकौड़ा समोसे के बगैर तो वो हो नहीं सकता जी। और उसके बाद क्या होता है, जब रमजान खत्म होते हैं और ईद आई हुई तो सबको जो फिटिंग के कपड़े होते हैं ना वो पूरे नहीं आ रहे, 2 किलो वजन भाई हमने उधर रखे थे, वजन कम हो जाएगा, 2 किलो और बढ़ गया, जो सारा ऑयल और पकौड़े समोसे ना वो जगह जगह से नजर आ रहे होते हैं। सही बात है। तो मेरे ख्याल में हम लोगों ने खुद ही अगर हम इसको अभी से अपने बच्चों की मतलब हेल्दी ईटिंग की हैबिट डेवलप कर लें ना, आप सैलड्स ले लें, फ्रूट्स ले लें, मतलब उसमें टाइम भी नहीं लगता और हेल्दी भी है और आप लोगों के लिए इबादत का भी टाइम निकल आता है और एक प्रेशर भी नहीं होता। ओवर ईटिंग से क्या होता है कि आप सुस्ती चढ़ जाती है, जी बिल्कुल पड़ी जाती है, सजदे के बाद उठना मुश्किल हो जाता है, ब्लोटिंग इतनी हो जाती है। सही, लेकिन अभी फीमेल्स बहुत अवेयर हो गई हैं, अब भी वो अब बड़ी कॉन्शियस हैं वो, आई थिंक आई फाइंड मजबूर भी होती है ना, बेटे ने कह दिया, बच्चों ने कह दिया ये खाने होने चाहिए, बना लो। मतलब मैं ड्रिंक्स वगैरह नहीं बना रही, मतलब सिंपल आप पानी से ही इफ्तार करें। तो उसके बाद मैंने देखा कि सब लोग एक्टिव रहते हैं, मतलब वो जो होता था ना शुगर, कि वो हाँ शुगर के इंटेक भी होता था, कुछ ठंडा पीने की वजह से वो जो एक बॉडी लेजीनेस का शिकार हो जाता था ना, उसके बदले आप कहवा वगैरह कोई ग्रीन टी को मशरूब सूप्स वगैरह रख लें तो वो काफी बेहतर है। बिल्कुल, यखनी बना लें, जी जी। अच्छा, मगर यखनी से रोजा तो नहीं खोल सकते, खाने के बाद में। पर एक चीज जो है वो हमने स्टडी की है कि आप जब रोजा खोलते हैं उस वक्त खजूर के बाद जब हम पानी पीते हैं
तो आप उसको रूम टेम्परेचर का पानी पिए, ठंडा ना पिए बिल्कुल जी। पहले सवाल मेरा वहीं का वहीं रह गया कि मैनेज किस तरह से करते हैं। मैनेज इस तरह करते हैं कि कह लें कि देखें, खवातीन को अल्लाह ताला ने मल्टीटास्किंग तो बनाया ही, वो तो है, उनको 2000 देंगी तो भी उसमें वो एक बड़ी बेहतरीन दावत कर देंगी, आप 2 लाख देंगी तो उसमें भी बेहतरीन दावत कर देंगी, बाकी 4-5 बच्चे निकाल लेंगी हम पॉकेट कमियां की, वो तो चलता ही रहता है ना, तो कोई हिसाब किताब नहीं है। अब रिदा के साथ साथ जो होते हैं वो रिप्लाइज वो ऐसे होते हैं कि इंसान खुद ही स्पीचलेस हो जाता है। होता है ऐसे भी, मैं तो करती हूँ ये तो, मतलब है कन्फर्म बात है कि अच्छा एक दफा क्या हुआ कि मैंने ना हस्बैंड के वॉलेट से 1000 रुपए निकाल लिए, मैं सोएंगे मैं जाके लेगी, सुबह उठी तो मेरे वॉलेट से गायब, जाके देखा तो फिर उनके वॉलेट में पड़े हुए थे वो 1000। दो दफा तक वो इधर उधर ही होते रहे, मैं रख ले इसको, मुझे नहीं चाहिए पैसे ही है ना। अपने हस्बैंड की का साथ देना चाहिए और उनकी इनकम के मुताबिक चलना चाहिए, लेकिन हम खवातीन क्या कपड़ों पे लैविशली पैसे वेस्ट करती हैं। अब हमारा मुल्क डिफॉल्ट हो चुका है, अब तो अब मेरे ख्याल में खवातीन को कुछ अकल और समझ बूझ और शऊर के साथ चलना चाहिए। लेकिन वैसे मैं आपको बताऊँ की मेरे साथ जितना भी, मतलब जितना मेरे सालों का एक्सपीरियंस है, मैंने जितना भी देखा है, आजकल खवातीन कमा रही है और मर्द हजरात घर बैठे। नहीं, अभी भी रेशो बहुत कम है, मैं इस बात से एग्री करूंगी, बड़े शहरों में तो ये बात कह सकती है, ये मतलब आप इस्लामाबाद कराची लाहौर को फोकस नहीं करें, नहीं गाँव वाले वो जो बेचारी जो कर रही होती है ना, वो तो मतलब साथ ही एक हेल्पिंग हैंड ही होती है, लेकिन सिखाते भी नहीं है वो बेचारी किसी भी आते नहीं, कितना हार्ड वर्क है, कितना हार्ड बच्चों के साथ फसलें काटना, फसल तैयार करना, फिर घर को भी पानी भर के लाना, हम लोग नहीं कर सकते। अच्छा लेकिन ये भी मैंने देखा है कि आप देखें जितनी भी वर्किंग वुमेन है ना, वो समझदारी से खर्च करेंगी, लेकिन जो खवातीन नहीं कमा रही होती ना, वो हस्बैंड जो टोटली हस्बैंड पे डिपेंडेंट होती है, वो लेविशली मतलब पैसे खर्च करती है। खवातीन ऐसे वो ख्याल नहीं बिल्कुल हमारे, हमारी पीटीआई मैं नंद बन के आ जाऊंगी, भाइयों के कान में भरती हूँ सबके ना। नहीं नहीं, पीटीआई की हुकूमत आने वाली, अभी से सब लोग ना अपनी बेल्ट टाइट कर लें और जो है ना जॉगर्स चढ़ा लें, हम लोगों ने आप लोगों को जी सुगढ़ बना देना है, सुगढ़ बना देना है, एक ही लुपना पाकिस्तान की इकोनॉमी को ऊपर ले जाने के लिए बहुत जरूरी है जी। सारा कसूरी खवातीन का है, लेट्स टेक अ स्मॉल कमर्शियल ब्रेक, वापस आते हैं, बहुत सी कप लगाएंगे, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद कहेंगे जी आपको रमज़ान शादमान में, और हम अभी ब्रेक में बातें कर रहे थे कि किस तरह से खवातीन जो हैं वो वाकई पुराने वक्तों में खवातीन जो थी वो पैसे बचा बचा के जोड़ लेती थी और ज़रूरत के वक्त फिर वो देती थी अपने घर के मर्द को या हस्बैंड को, या नॉर्मली खबर माएँ करती थी ऐसे कि जी ये इस वक्त के लिए जो है ना वो आपके पैसा रखा था, मैंने जोड़ के रखा था। तो जिससे कहते हैं होम मिनिस्टर तो हमारी खवातीन ही हैं, तो वाकई ये जिम्मेदारी हमारी किस तरह से हमने और हम कर सकती हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। चाहे बच्चों के लिए कपड़े लेने हो, हमने जगह ढूंढी होती है स्पॉट से कहाँ सेल लगी हुई है, और इस पर पूरी दुनिया में ऐसा ही होता है, इज नथिंग रॉन्ग इन दैट। बातों को आगे बढ़ाएंगे जी, बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हो रही हैं, कोशिश करें हंसते मुस्कुराते हम अवतार तक आपके साथ रहें। और आई फील रियली ब्लेस्ड कि इस प्रोग्राम की वजह से बड़े अच्छे अच्छे दोस्त मेरी बन चुकी हैं, लुबना है, सोनिया है, जिनसे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है, और ये प्रोसेस ख़त्म होना नहीं चाहिए। प्रोग्राम को जी आगे बढ़ाते हैं, वैसे तो एक रिक्वेस्ट सोनिया की तरफ से भी थी, लेकिन तलिया हमें अब नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाएंगी, और क्या कलाम सुना रही हैं अब तलिया? कुछ सुना रही हूँ, मेरे दिल में है याद मोहम्मद। बिल्कुल सही जी, बिस्मिल्लाह कीजिए, माशाल्लाह। सल्ले अला
गया जिंदगी का करीना, मेरे दिल में है याद मोहम्मद, हर खता पर मेरी चश्म पोशी, हर खता गुनाहगार पर किस कदर है, मुझ गुनाहगार पर किस कदर है, मेहरबान से डूबेगा मेरा सफीना, मेरे दिल में है यादे मोहम्मद, दिल शकिस्ता है मेरा तो क्या, दिल शकिस्ता है मेरा तो क्या, इसमें रहते हैं शाहिद आलम, हाँ इसमें रहते हैं शाहिद आलम, जब से मेहमान हुए हैं वो दिल में, जब से मेहमान हुए हैं वो दिल में, दिल मेरा बन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत प्यारी आपने नात पढ़ी है, और सुनिए आपने भी एक रिक्वेस्ट की थी, तो वो अगर इनको याद हो दो लाइनें ज़रूर सुनाएं अगर आपको याद है तो। वैसे आपको खुद नात खानी का शौक़ है? सुनने का शौक, सुनने की हद तक ना कह रहे, हाँ जी। कुछ इतनी खूबसूरत कलाम होते हैं कि दिल में जिसे कहते हैं कि वो बस जाते और हम गुनगुनाने भी लगते हैं, लेकिन अकेले में। तलिया ने बहुत प्यारा पढ़ा, बहुत प्यारी आवाज़ है तलिया। मैं जी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी तलिया का, और हमारी जो मेहमान है ये फॉर मी की तरफ से इनके लिए छोटा सा गिफ्ट हैम्पर है। तलिया थैंक यू फॉर कमिंग, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपके आने का। आ जाइए इधर आ जाइए, पाँव तो नहीं सुन हो गया? नॉर्मली इधर बैठने के बाद ऐसा हो जाता है। आपको याद दिलाया कि रमजान शाद मान में आप आई थी, बहुत शुक्रिया। अल्लाह में आपकी आवाज़ में ऐसे ही तासीर रखे, ठीक है। थैंक यू सो मच, तशरीफ रखे आप जी। हाँ जी, इतना सारा आप लोग काम करती रहती हैं, कभी कुछ, और जहन जागता रहता है, जहन में कुछ ना कुछ रहता है, तो आप लोग अनवाइंड कैसे करते हैं? कोई रिलैक्स करने के लिए क्या फ्रेंड से बात कर ली, फ़ोन बंद स्विच ऑफ कर दिए? लुबना बता दें पहले जी। मेरे ख्याल में सबसे बेहतर मेडिटेशन है, और मेडिटेशन में सबसे बेहतरीन नमाज के अलावा और क्या हो सकती है? तो एक तो वो चीज़ ज़ाहिर है, आप नमाज कोशिश करते हैं कि नमाज पढ़े इंसान, और बाकी ये कि कभी कोई फ़नी क्लिप्स देख लिए। अच्छा। कभी कुछ सोशल मीडिया पे इस तरह की जैसे मीम्स वगैरह हैं काफ़ी फ़नी,
तो उससे मैं अपने आप को थोड़ा सा रिफ्रेश करती हूँ। कितने बच्चे हैं आपके लुबना? मेरे 3 बच्चे हैं माशाल्लाह। जी जी जी। तो वो उनको टाइम मिल जाता है नाराज नहीं तो मामा से? माशाल्लाह वो बच्चे का ग्रोन अप है। अच्छा। 2 बच्चे अंडर ग्रेड में है, यूनिवर्सिटी गोइंग है, और छोटे वाला ओ लेवल्स में है। अच्छा, लेकिन बच्चा बच्चा ही होता है भाई, कितना ही बड़ा, उनकी डिमांड खत्म नहीं होती। एक्चुअली 2 बच्चे जो है वो मेरे साथ रहते नहीं है। अच्छा, ठीक। तो एक बेटा है मेरे साथ, 2 बच्चे मतलब आउट ऑफ सिटी है। ठीक ठीक ठीक। तो इस वजह से टाइम मिल जाता है और उसको भी टाइम दे देती हूँ। जी ओके मामा, थैंक यू सो मच, टाइम निकाला आपने, है ना, ये रूटीन होती है। हालांकि वो काफी मतलब मेरे साथ बहुत टची है, क्योंकि छोटा है सबसे, तो बस उसको होता है कि उसको जरूर डेली हग करना है, उसको मेरे साथ बेड पे भी सोना है, और उसको टाइम चाहिए, उसको अपनी बातें, अपने स्कूल की जो भी डेली की अपडेट्स होती हैं वो मुझसे शेयर करता है। ये बड़े प्यारे मोमेंट्स होते हैं, इनको जाया नहीं करना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल। आपके 2 बेटे हैं सोनिया? 3 बेटे माशाल्लाह। माशाल्लाह उस वक्त 3 था, तीसरा वाला था? तीसरा। अच्छा था। जब लास्ट टाइम मिले तीसरा था, 2 वीक्स में नहीं आया। नहीं, मेरे माशाल्लाह बड़े बच्चे हैं, और बड़ा बेटा जो है माशाल्लाह वो नर्स से ग्रेजुएट होके नाउ इज वर्किंग, अभी वो जॉब कर रहे हैं माशाल्लाह। और उसके बाद बीच वाला मंजला, बीच वाला बेटा जो मेरा है वो यूके में होते हैं, वो भी पढ़ रहे हैं, साथ जॉब कर रहे हैं। और जो छोटे वाले हैं साहबजादे, वो हम सब के एप्पल ऑफ द आई और ए लेवल्स में है। अच्छा, छोटा वाला काबू आ जाता थोड़ा सा मेरे ख्याल से? नहीं, वो बिल्कुल काबू नहीं आता, वो सबसे ज्यादा आउट ऑफ कंट्रोल है। अच्छा, आप दोनों किससे ज्यादा अटैच थे पेरेंट्स में, बहन भाइयों या अम्मी अब्बू से कौन ज्यादा अटैच था? यू वर क्लोजर टू योर मदर? फादर। फादर यहाँ भी एक बात जहन में आती है कि जो कॉन्फिडेंस है, कई बार मेरी फैमिली में जब हम बैठते हैं, मतलब आई वॉज ऑलवेज कॉलेज डेज में भी मैं हमेशा एक स्टेज परफॉर्मर थी, डिबेटर थी, हर चीज़ में आगे नहीं भी पता था, लेकिन बस आना है सामने, प्रोमिनेंट थी, हर किसी को मेरा नाम भी यूनिक था तो हर किसी को पता था। तो ये है कि जो कॉन्फिडेंस बच्चों में आता है वो फादर्स की तरफ से आता है, जो ऐसा बूमबास्टिक किस्म का कह ले, इतना स्ट्रॉन्ग कॉन्फिडेंस होता है, क्योंकि वो वहाँ से आता है। अच्छा, बात काटूंगी कॉलर के प्रोग्राम में। बिल्कुल जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही है, कहाँ से? सॉरी, वासिफ। खालदा इमरान लाहौर से। लाहौर से? अच्छा, अच्छा अच्छा, क्या हाल चाल है, ठीक ठाक? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे गुजर रहे आपके रोजे? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे। अच्छा अच्छा, क्या कहना चाहेंगी? जी सवाल का जवाब दीजिए। जरूर बताइए खालदा जी। हाँ जी, नमाज जनाजा है उसका आंसर। अच्छा, कंफर्म? जी जी। अच्छा सही है। खालदा क्या करती हैं आप? जबरदस्त, कमाल करती है फिर तो आप, इतना सब घर को देखना संभालना आसान काम थोड़ी है, नेवर एंडिंग जॉब है। हेलो, व्रत नहीं बना गई? बस सवाल का जवाब, सवाल का जवाब देना था, ये टू द पॉइंट बात की। थैंक यू सो मच फॉर द कॉल खालदा, कोई इधर उधर की बात नहीं की, जवाब दे ठक करके फोन बंद। अच्छा खावती, लंबी लंबी बातें कैसे कर लेती, मुझे समझ नहीं आती, आप लोग करती हैं? सुबह 11 बजे कॉल आती है अम्मी की? हमारा तो काम ही बातें करना है, आपको पता है पूरा दिन पेरेंट्स की लाइन लगी होती थी, तो उनको बातें, उनको पैसिफाई करना, उनको मतलब उनके इश्यूज को सुनना, रिजॉल्व करना, फिर उनके एड्रेस करने के साथ उन बच्चों के ऊपर उस टेक्स्ट में वर्किंग करना, टीचर्स के साथ मीटिंग्स करना, टीचर्स को अपग्रेड करना। जब आप एक स्कूल के हेड बनते हैं तो आपके ऊपर सिर्फ बच्चों की जिम्मेदारी नहीं होती, वो पेरेंट्स भी आपकी ज़िम्मेदारी होते हैं, वो टीचर्स भी, सारे जो फैकल्टी होती है वो भी आपकी ज़िम्मेदारी होती है, इवन के जो हमारे डोमेस्टिक होते हैं उनका भी रोल बहुत अहम होता है, वो भी हमारी ज़िम्मेदारी होती है। तो पूरा वो कह लें कि वो संभालने के बाद घर जाते हैं तो घर की सारी ज़िम्मेदारियाँ हमारे ऊपर होती हैं। और मैं आपकी जो पिछला आपने क्वेश्चन किया कि फादर का क्या, पेरेंट्स का क्या रोल है, तो मैं इस सिलसिले में बात करना चाहूँगी कि मेरे ख्याल में पेरेंटिंग में माँ बाप दोनों का बहुत अहम रोल है, लेकिन जो बच्चे को कॉन्फिडेंस आता है ना, वो मेरे ख्याल में उसके बाप का दिया हुआ होता है। Exactly. जब बाप आपका सपोर्टिव हो, आपका इंकरेजिंग हो, आपको लेके चलने वाला हो हर रास्ते पर, हर कदम पे आपको गाइड करने वाला, बिल्कुल, और शादी के बाद फिर आपको कॉन्फिडेंस आपका हस्बैंड देता है। अगर हस्बैंड, मेरे ख्याल में इनके या मेरे, अगर मैं यहाँ पे बैठी हुई हूँ या मैंने पॉलिटिक्स को इतना टाइम दिया या मैंने पढ़ाई की सारी शादी के बाद, मैंने यूनिवर्सिटीज में रेगुलर पढ़ा, तो उसमें मेरे हस्बैंड का रोल है, उन्होंने मुझे हमेशा सपोर्ट किया, मुझे आगे बढ़ाया और कभी उन्होंने कोई हर्डल नहीं क्रिएट की।
तो हमें मर्दों को मतलब इस चीज का क्रेडिट देना चाहिए कि जी हमारी सक्सेस के पीछे भी भाई बेटा आप मिल के हैं, सब उनकी सपोर्ट बहुत जरूरी है। बिल्कुल, मतलब देखिए जेंडर इक्वालिटी का मतलब ये नहीं कि अगली तक की तजदीद की जाए, उनको नीचा दिखाया जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। नहीं, जो इस्लाम ने देखिए जो हकूक उनको दिए हैं वो उनके हकूक हैं, और कभी भी कहीं भी नहीं कहा कि औरत को बर्तरी हासिल है, कभी भी नहीं है। आप ये तो ऐसे ही बस, अच्छा हमें कुछ चीजों में बड़े कंफ्यूज हो गए, आप एग्री करेंगे इस बात से, चाहे खवातीन के हकूक की बात हो, समझ नहीं आ रहा बात शुरू कहां से करें। बिल्कुल, ये जो डिबेट चली हुई है ना, सॉरी जो डिबेट चली हुई है ना, मेरे ख्याल में उसमें खवातीन ने अपने आप को जरूरत से ज्यादा मजलूम बना के साबित किया, विक्टिम बनाने की कोशिश, विक्टिमाइजेशन जी नहीं है, दे आर सर्वाइवर्स, रियल लाइफ में आप देखिए, आप कहीं मार्केट जाते हैं, आप ग्रोसरी करते हैं, आपका हस्बैंड उठाता है, आपका बेटा उठाता है, आपके अब्बू उठा रहे, तो उनको ये बर्दाश्त नहीं होता कि कोई आप बोझ या भारी चीज उठाएं। आप यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, आपके एडमिशन प्रोसेस है, आप जॉब कर रहे हैं, आपको पिक एंड ड्रॉप दे रहे हैं, कितनी बड़ी शादी के सारी अखराजात बाप ही बेचारा कर रहा होता है ना, तो ये बिल्कुल मतलब ये जो सो कॉल्ड खवातीन के हकूक के नाम पे जो मर्दों का इस्तेमाल हो रहा है ना, मैं तो इसके बिल्कुल अगेंस्ट हूँ। मेरे ख्याल में ये हमारी सोसाइटी, हमारे दीन के साथ भी इसका ताल्लुक नहीं है। और हम देखें हमारी सोसाइटी में, इस्लामिक सोसाइटी में, पाकिस्तानी सोसाइटी में, मैं तो किसी बस में भी, अगर मेट्रो में भी सफर करती हूँ ना, कोई मर्द देखता है कि मैं खड़ी हुई हूँ, वो अपनी सीट छोड़ के मुझे बिठाता है, तो फिर मैं कैसे कहूँ कि मर्द हमारे यहाँ सपोर्टिव नहीं है। पीटीआई में मतलब एक पॉलिटिकल पार्टी है और लोगों ने उसके बारे में गलत बातें भी बहुत फैलाई, लेकिन जितनी रिस्पेक्ट, जितनी इज्जत खवातीन को हमारी पार्टी में दी जाती है, और मेरे ख्याल में बाकी पार्टीज में भी यही होगा, कभी भी कहीं भी हाँ होना ही चाहिए, जी बिल्कुल। और इसी हर जगह इसी चीज को देखते हुए हम जैसे लोग मतलब जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है ना, आपकी सपोर्ट, आप लोगों की सपोर्ट घर वालों से ना मिलती है, आपको यहाँ बैठे नहीं, कभी भी नहीं, कभी भी यहाँ तक ना, और कभी भी इतने सालों में मैंने तो हरासमेंट शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी मैंने फेस नहीं की है, क्योंकि हमेशा कह लें कि एक अपनी रिस्पेक्ट औरत ने खुद भी तो बनानी। बिल्कुल जनाब, बिल्कुल सही कह रही है जी, प्रोग्राम को आगे बढ़ा रही, बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हो रही है, आपका इस बारे में क्या ख्याल है, जिस वक्त मर्जी कॉल कर लें, ठीक है जी। लेकिन उससे पहले समीना क्यों, ये क्यों फारवेली खड़ी है समीना, क्यों बन भी क्या, सब कुछ आपको दिखाना चाह रही हूँ शेप जनाब, दिखाइए दिखाइए कहाँ तक पहुँचे, बस ये चिकन ब्रेड जो है मैं फिलिंग वगैरह कर रही हूँ इसकी, ठीक ठीक, खैर मैं आ रही हूँ, अच्छा आ रही हूँ, आ रही जाए, देखो अभी बैठने ना देना आराम से, चिकन ब्रेड जी, मेरा इंतजार करना, आई मैं दुपट्टा मेरा गया, अच्छा जी हाँ, देखिए इस ये जो आपने डो बनाया था, आटे की डो तैयार, आटे की डो नहीं, आटे की मैदा फ्लावर है इसमें, और ईस्ट वगैरह डाला है इसमें, ठीक है, जैसे पिज्जा की डो होती है जी, पिज्जा की डो सेम ऐसे है, ठीक हो गया जी। उसके बाद ये चिकन जो है व्हाइट सॉस में मैंने तैयार किया है, कहाँ दिखाऊं चिकन में, ये चिकन व्हाइट सॉस में तैयार किया है, चिकन दिखा दे मुर्गी भाग ना जाए, इसमें अनियन वगैरह डालिए साथ में, यहाँ दिखाऊं कहाँ दिखाऊं, इसके अंदर क्या कुछ है जी, ये ब्लैक पेपर है और सॉल्ट है, और व्हाइट सॉस तैयार करके इसमें चिकन बॉईल करके वो डाल दिया मैंने, बिल्कुल सही है, और ये आपने कीमा बना, कीमा की तरह से कर दिया है, जी जी कीमे को हाँ बॉईल किया है, बॉईल करने के बाद मैंने फिर चॉप राइस किया, अच्छा इसके रेशे जो है ना वो नजर आ रहे हैं बिल्कुल, आपने इसको हाँ नहीं बहुत ज्यादा बारीक नहीं, बारीक नहीं करना, हाँ हाँ साइड पे कर देते हैं जी, ठीक हो गया, अब मैं आपको इसकी फिलिंग बताती हूँ, ठीक है, इसको आगे से हटा दे चीजें कि आप दिखा सके, रोटी के सही नजर आ रहा है भाई देखने वालों को, हटा दूं थोड़ा साइड पे कर दे, ठीक है जी, लाइए जी दिखाएं जी रोटी की फिलिंग हो रही है, ये हम इसे आप खुले दिल तरीके से बनाएं, मुझे पकाना नहीं आता, आप जो बनाएंगी वो अच्छा ही होगा, पहले बता दूं आप शेफ हैं, एक्सपर्ट हैं, अच्छा आप लोग क्या खाने, मतलब देखो बोले जा रही है दोनों, बंद कर दे प्रोग्राम को, तुम दोनों बातें कर लो बस आवाज जा रही है बाहर, कि दो खवातीन बैठी हुई है किसी हाँ, और उसके बाद और दोनों खामोश हैं, अच्छा तो इस पे कहता तो बनता है अच्छा जी, अब आप खुद उधर चली गई हैं तो हमने तो बोलना है, बोलना है, बोलना है जी, हमारी मोज़रेला डाल देंगे, मोज़रेला चीज, ठीक हो गया जी, सही, क्या चीज है ये मोज़रेला, तुझे लग रहा है लेम जोक शुरू हो गए मेरे, अच्छा अब इसको पास कर दूं, कटिंग करूंगी मैं, इसको हटा दूं, अच्छा बल्कि मैं कटर लेकर नहीं आई, भूल गई, इसी से कर, जैसे मर्जी कट कर दे, भूख के को क्या चाहिए, इसे मैं कट करूंगी, ठीक है, ओ इसको ऐसे जैसे चोटी बनाते हैं ऐसे होता है ना, देखा समझ आ गया मुझे, जबरदस्त जी,
ये बेक होगा कि फ्राई होगा? ये बेक होगा। ठीक है। हाँ। अच्छा, जब तक काले से तेल में समोसा ना तला वगैरह ना खाएं, हाँ, मजा, तो नहीं, मजा आता। नहीं आता लेकिन ऐसे हाथ साफ करें बाद में कपड़ों से। अच्छा हृदय, ये देखें। वाह जी वाह, इसको प्रूफिंग के लिए रखते हैं। ठीक है, तो ये कि फिर ये, अच्छा रोटी टूटी भी नहीं, बिल्कुल टूटी भी नहीं है ना, बिल्कुल ब्रेक नहीं हुए बीच में, कोई वो नहीं आया। जबरदस्त जी, जबरदस्त, ओ वंडरफुल। फिर इसको ये कि प्रूफिंग के लिए रखते हैं, तो ये प्रूफिंग क्या होती है? प्रूफिंग ये मतलब ये डबल हो जाएगी, इसमें ईस्ट पड़ा हुआ है ना, तो ये डबल हो जाएगी, उसके बाद इसको बेक करते हैं। फूल जाएगी मतलब? फूल जाएगी। ठीक है जी, दिखाएं जी, इसको हाथ से पकड़ के दिखा दे, मेरे हाथ साफ नहीं है, ऐसे दिखा दे कैमरे में। अच्छा, अभी मैं इसके ऊपर से और ऑयल लगाएंगी इसके ऊपर? नहीं ऑयल नहीं, मैं इस पे ये डेकोरेशन करूंगी थोड़ी सी, एग वगैरह लगा, जो मर्जी करें, मैं आपको कुछ रोक नहीं हूँ, आप बताए मजेदार खाने बनाती हैं। ठीक, इनको शक्ल ऐसे कितनी गिल्टी फीलिंग आ रही है कि मैं क्यों नहीं अच्छे खाने बना सकती ना। उसके बाद खाने का शौक तो है, आप लोग क्या बनाते हैं शौक से? ऑयल कई के ब्रश करें, मेरा तो पैशन है, अभी मैंने बताना था मैं रिलैक्स होने के लिए क्या सर। अभी हम बुलाएंगे आपको मैडम, आप फिक्र ना करें, आप अगली शेफ आप ही होंगी, मैं इंतजार में हूं, किसी दिन इनको एज अ कुक बुलाएं। हां, अच्छा अंडा लगा दिया इसके ऊपर जी, ठीक हो गया जी, फिर आपने इसको डेकोरेट कर दें थोड़ा सा। कैप्सिकम किस तरह मिली आपको किलो? ये हस्बैंड मेरे लाए थे मुझे, देखा हस्बैंड लेके आए थे, मार्केटिंग वही करते हैं मैं, वो शॉपर ग्रोसरी वाला। सलाम आज मर्दों का, मेरा आज मर्दों को मुझसे नहीं होता ये वाला काम ना, खवातीन के शो में मर्दों को सलाम का नाम लेना चाहिए ना। हां नहीं, हस्बैंड मेरे इस मामले में अच्छे हैं। वंडरफुल, ये तो पहली डिश वही खाते हैं, उसके बाद सब खाते हैं? नहीं नहीं, सब मिलके ही खाते हैं। और घर में ना करती हूं ना भाई के ऊपर, बस अब ये कैसे बेक कर लूंगी, वो प्रूफिंग के लिए रख दूंगी। कितनी डिग्री पे बेक करेंगी इसको हम? ये 160-170 पे। और कितनी देर के लिए? ये 20-25 मिनट रेडी हो जाएगा जी, रेडी। गोल्डन ब्राउन करना ना इसको? हाँ गोल्डन ब्राउन, लेकिन ये कैसे प्रूफिंग के लिए अभी 40 मिनट्स रखना है। हाँ यार, साथ तक हो जाएगा, कोई बात नहीं, हम ठीक है, इंतजाम है हमारे पास उसका भी, हमने बिहाइंड द सीन काम किया हुआ है। सही, मैं दिखा रही थी। ठीक है जी, बिल्कुल सही है, कह रही कोई बात नहीं, तैयारी पड़ी है मेरे पास। थैंक यू समीना, कैरी ऑन, आप बनाते रहिए और हम फिर आपसे मजीद बातें करेंगे। लेट मी गो बैक टू माई ओरिजिनल प्लेस। हाँ जी, क्या कुछ बना लेती हैं आप लोग? एक सास ने पूछा बहू से, तुम क्या बना लेती हो, कितनी मुंह बना लेती हो? मैं कहूंगी मैं बातें अच्छी बना लेती हूँ। बातें अच्छी बना लेती हूँ। मैं अम्मी मैं मुंह बड़ा अच्छा बनाती हूँ। ये आजकल के कह लें कि बच्चों के शायद जवाब होते, हम तो ऐसे जवाब नहीं दे सकते हाँ। थे बिल्कुल भी नहीं। मैंने फर्स्ट टाइम दाल चावल बनाए थे और मुझे अंदाजा नहीं था कि कितना बनाना है, तो मैंने छोटा सा पानी का जग था, एक मूंग की मसूर की दाल का एक जग बना लिया, तो वो पानी डाल के फूल के इतनी ज्यादा हो गई। अब मुझे समझ नहीं आया मैं करूँ कि अम्मी ने मार्केट से आने, सास ने मुझे वापस आना था उनके आने से पहले पहले, तो मैं जगह जगह छुपा दी दाल वो ना। लेकिन मेरा जहाँ जहाँ ख्याल था कि अम्मी नहीं जाएंगी, अम्मी वहीं वहीं पे गई और जगह जगह दाल ढूंढ के लेके, यहाँ भी दाल पड़ी है, यहाँ भी दाल पड़ी है, तो वो हम लोग एक साल तक वो दाल ही खाते रहे, मुझे याद करते रहे ना। आज भी लग रहा है प्रोग्राम ना देख रही हूँ। और अब वो हंस रही होंगी, हाँ दिल में पता नहीं क्या कह रही होंगी, लेकिन वैसे हंस रही होंगी। अब तो गुजर गई जो गुजरनी थी, अब तो गुजर गई, बेचारों ने बहुत बर्दाश्त कर ली है ना। तो अब हम सब इसी तरह से सीखते हैं। मैं बना सब कुछ लेती हूँ, बच्चे कहते हैं, बहन भाई कहते हैं कि हाथ में टेस्ट भी है, लेकिन मुझे शौक नहीं है। मैं मतलब किचन में, मैं वो किचन गोइंग पर्सन नहीं हूँ यार। कभी शौक करना ही नहीं चाहिए कि आपको शौक है। जो चीज गलती से अच्छी पक गई ना, बस मैं तो चिकन पॉकेट बना बना के थक गई, मुर्गी वाली फीलिंग मेरे में आनी शुरू हो गई। नहीं पका, पका, मुझे तो लगता है कि अगर आपको शौक है तो देखे ना कि जब फरमाइशी बच्चों के प्रोग्राम चलता है और सबकी अपने रिक्वेस्ट होती है, तो आपको कितनी इम्पोर्टेंस मिल रही होती है घर में, तो वो सब आपके इर्द गिर्द जब अपनी अपनी ख्वाहिशें का इजहार करते हैं। उर्दू बोल रही हो आज, बहुत मुश्किल हो रही है, अपनी जबान है, इसको ना ये ना आए तो फिर हमें कोई और जबान को बस ये कहीं गलती हो जाए, जेर जबर तो माजरत है, हमने कौन से काम मिला, जेर जबर पेश सब चलता है। अच्छा, इस प्रोग्राम की सबसे प्यारी खूबसूरती ये है इस K2 प्लेटफॉर्म के ऊपर और रिदा के इस शो पे,
कोई भी चीज़ प्लान नहीं होती है, पहले भी मैं आई हूँ, कोई स्क्रिप्ट नहीं होता है। जैसे ये रिदा का ड्राइंग रूम है K2 चैनल के ऊपर, और हम आके एक नॉर्मली पर्सनालिटी बरकरार रहती है, नेचुरल रहते हैं आप। अगर आप एक स्क्रिप्टेड चीज को फॉलो करें और उसको देखें और पढ़ें, इसी जैसे हमारे बहुत सारे पॉलिटिशियंस में हर चीज में एक्चुअली पॉलिटिक्स को लेके आते हैं, मैं कह रही हूं कि मेरा माइंड में वही चल रहा होता है। अब आप देखिए ना, जो हमारे अब नाम लूं या नहीं, जो मतलब मशहूर जमाना पॉलिटिशियन है जो बाहर सुधार गए, तो वो हमेशा चिट्टे पकड़ पकड़ के पढ़ते हैं, तो मतलब वो आपके दिल से बातें आती ना जब आप बोलते हैं। बड़ा मजे का जवाब था मेरे पास, लेकिन मैं बड़ी गैर सियासी बनना चाह रही हूँ। हम प्यार मोहब्बत सब और बर्दाश्त के साथ रोजा गुजारे प्यार मोहब्बत में, ठीक है। अच्छा बात सुनो, अब तो पूरी करने स्क्रिप्ट से वही याद आ गया, अब मैं क्या करूं। मैं कहना चाह रही थी मैं ये कहना चाह रही थी कि मैं बड़ी नेचुरल, हम लोग दोस्तें सहेलियां इकट्ठी होंगी गपशप लगाने के लिए, बड़ा अच्छा मुझे लग रहा है कि मैं एक बात थ्रो करती हूँ, ये चार बातें आगे से निकाल लेती हैं, यही मजा आता है। प्लान हम लोग गेस्ट करते हैं, पूरा होमवर्क करते हैं, लेकिन यहाँ किसी को बोलने के लिए ये नहीं कहते ये बोले ये बोले ये बोले, जो दिल में आया बात करें। कॉलर्स को भी हम ये कहते हैं कि हमें कॉल कीजिए, जो दिल में आपने कहना है ना, जो आपके दिल में बात है, कोई मौका नहीं मिल रहा। सोनिया मौजूद है, लुबना मौजूद है, मैं भी हूँ, बात कीजिए हमसे, कॉल कीजिए। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए, आप देख रहे हैं रमजान शादमान। खुशामदीद, और वक्त का में मुकाबला सख्त है, और ये वो वक्त होता है कि जब घरों में पकवान या खाने जो भी आप बना रही हैं, अल्लाह ताला उसमें बरकत डालें, और थोड़ा सा फिर हाथ खींच के दस्तखान अपने वाले से तैयार करें कि अगर आपका गुजारा एक डिश के साथ हो जाता है तो एक डिश को एंजॉय कर लें, अपने बच्चों को भी ये सिखाएं, उसके बाद जैसे कि नमाज के बाद फ़ौरन खाना खा लिया, फिर वॉक के जो भी इबादत आपने करनी है वो कर लें। वैसे भी कहते हैं ना कि थोड़ा सा भूख छोड़ के खाना खाना चाहिए, वैसे भी हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है, चबा चबा के खाएं ताकि वह हजम भी हो जाए। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हमारी मेहमान सोनिया शेख, जो कि उस्ताद भी हैं, इसके अलावा ट्रेनिंग भी देती हैं, मोटिवेशनल स्पीकर मैं उनको कहूँगी, वेरी पॉजिटिव पर्सन, और हर तरह के हालात में मुस्कुराना अगर सीखना हो तो सोनिया से सीखा जा सकता है। उनके साथ बैठी हैं लुबना आदिल, जो कि पॉलिटिकल वर्कर हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, पाकिस्तान तरीके इंसाफ से इनका ताल्लुक है, अपनी जर्नी के हवाले से बता रही हैं, और हम सब ने जो बाहमी तौर पर ये सोचा है और फैसला आज की जो है तकरीब का यही है कि हम हमारे घर के जो मर्द हजरात हैं, हमारे हस्बैंड, हमारे भाई, वालिद, बेटे और हमारे इवन कोलीग्स जो हैं, आप सबकी सपोर्ट अगर ना हो तो हम कुछ नहीं कर सकते। तो अगर आपके घर के मर्द हजरात जो हैं जो अभी तक सपोर्ट नहीं की है, तो हम देखें, हमने पूरा प्रोग्राम आपको डेडिकेट कर दिया, और बाकी जो बात काबिल तारीफ है सो है, अगर मेरे घर से सपोर्ट ना हो तो मैं शायद यहाँ ना बैठी होती, काम ना कर पाती, कई दफ़ा ज़िद भी करनी पड़ी, कई दफ़ा लड़ना पड़ा, कई दफ़ा प्यार से समझाया, लेकिन समझने वालों ने बात को समझ लिया। तो जनाब हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हाफिज़ मोहम्मद अशफाक कुरैशी साहब, इन्हें वेलकम करेंगे। अस्सलामु अलैकुम भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आज आपने क्या तैयार किया है, नाते रसूल मकबूल है या हमद बारी ताला है? सबसे पहले मैं नाते रसूल मकबूल, बहुत ही खूबसूरत कलाम है, अहमद अली आतम साहब का। जी जी, अच्छा अच्छा, आपके उस्तादों में से हैं या आप वैसे ही? वैसे मैं उनको फॉलो कर दो, मेरे उस्ताद हैं मोहतरम कारी रिहान हबीब सोलंकी। अच्छा अच्छा अच्छा, ज़बरदस्त जी। दूसरी तरफ जी समीना जो हैं वो ऑलमोस्ट चीज़ें रेडी कर चुकी हैं, आई थिंक फाइनल स्टेजेस पर हैं। हाँ जी समीना, बस मैं फ्राई कर रही हूँ फौजी बनस्पति ऑयल में। ठीक है जी, इसके अंदर विटामिन ए और डी भी है, विटामिन ए और डी है, कोलेस्ट्रॉल फ्री है ये, बिल्कुल सही, और इसको खाने के बाद हैवीनेस भी नहीं होती है। हमारी जितनी भी शेफ आई ना, सब ब्रांड एम्बेसडर बन चुकी हैं फौजी सुप्रीम की। ये आप डीप फ्राई करेंगी? जी डीप फ्राई करेंगी। ठीक हो गया जी। आज दो डिशेस तैयार की हैं हमारी शेफ ने, एक उन्होंने बनाया है पिज्जा पार्सल, और एक क्या चिकन ब्रेड और ये कोई बड़ी मजेदार तरीके से उन्होंने बना लिया, बड़ी आसानी से, इसका काम उसी को साझे वाली बात भी है। हाफिज साहब आपको शौक है खाने पकाने का? नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। खाने का शौक तो होगा ना?
जी चलें बस ठीक है, ये काम आसान हो गया हमारा। हाँ जी फ्राइंग कर दीजिए शुरू। हाँ फ्राइंग हमारी हो रही है जी। अच्छा मेरे साथ प्रॉब्लम ये होती है कि जब कभी किसी और को डांट पड़ी हो तो मेरी शक्ल जो है ना वो गिल्टी बन सी हो जाती है, जैसे मेरा कसूर है। जब बचपन में हो चेक पोस्ट पर जाऊँ तो खाम के घबराई होती हूँ, खाम के लोग शक करते हैं जरूर इसके पास कुछ ऐसी चीज़ होगी ना। तो समीना ऐसी होती है कि हाँ क्या हो गया, तैयार करो भाई खाना पकाना शुरू करो। कहाँ तक पहुँची तैयारी खाने की? अच्छा घर में इस वक्त क्या तैयारियाँ चल रही होंगी? हम तो यहाँ है, तो कह रही हूँ पीछे वाले जाने और आज की तारीख जाने। आज हम कह रहे थे, मैंने कभी रिदा के मुझे इनविटेशन आया हाँ। और रिदा की एक ये भी बड़ी प्यारी बात है कि रिदा मैसेज नहीं करती, रिदा वॉइस नोट भेजती है और उनकी वॉइस नोट में इतनी कशिश होती है कि इनको आप इनकार नहीं कर सकते, इंसान खींचा चलाता है। तो मैं टेक्स्टिंग में कंफ्यूजन होती है ना, नहीं क्लैरिटी होती है इसमें ना वॉइस नोट में, और इसमें देखिए टाइम भी जरा ज्यादा मुझे लगता है कंज्यूम होता है। नॉर्मली मैं ड्राइव भी करी होती जब भी मेरी बात होती सोनिया से, मैं गाड़ी चला रही होती हूं। अच्छा आपकी प्रोग्राम में आज जाहिर है पता था मुझे, मैंने आना है तो मैंने कल ही प्रिपरेशन कर ली थी। अच्छा। खाना बना लिया था। अच्छा। जो चीजें फ्राई करने वाली थी वो भी रख दी थी और बाकी ये कुछ चीजें घर में अभी कर लेंगे। कर लेंगे हाँ, अब माशाल्लाह इतना तो बच्चों को ट्रेन होना चाहिए। हाँ, बिल्कुल हाँ। मैं फ्रूट चाट बनाई थी, वो बच्चे नहीं कर सकते हैं, बॉयज हैं तो वो। अच्छा, मैं मेरे हस्बैंड की हमेशा से ड्यूटी मेरे हस्बैंड की रही है, फ्रूट चाट बनाते हैं। ओ जबरदस्त, भाई का नाम क्या है? या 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 भाई जिंदाबाद, क्या बात है। अगर आप फ्रूट चाट ना बनाते तो यहाँ सारे जूसेस भी वही बनाए, जूस भी आप बनाते हैं वो, बल्कि उनका ना एक बहुत मशहूर जूस है एबीसी जूस, उसमें एप्पल बीटरूट और कैरेट और कभी आप ऑरेंज भी डाल सकते हैं। क्या बात, तो अब, अब इनकी स्किन का जो ग्लो है ना वो उसका उसका राज अब पता चला है। अब देख ले कितना काम करे होते हैं, मैं इन्हें कह रही हूं कि देख कितना काम करते हैं वो, जूस बनाकर आए हैं, फ्रूट चाट बनाते हैं। नहीं मैं अभी नहीं करता, मैं जब मदरसे पढ़ता था तो तब हम बहुत काम करते थे। अच्छा अच्छा शादी हुई है आपकी? जी जी मेरी 5 साल हुए। माशाल्लाह हमारे कुछ खाने पकाने सीख ले, बरकत होगी बहुत ज्यादा, ये बहुत जरूरी है। देखिए पता है मिलजुल के काम करते हैं बड़ा अच्छा लगता है। बिल्कुल एक दूसरे की हेल्प कर रहे होते हैं, ये सुन्नत भी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हेल्प करते थे घर में काम करते थे, और बड़े एक बॉन्डिंग वाली फीलिंग आती है ना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा बच्चों को जो हम ट्रेन कर देते हैं कि वो मुलाजमों के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं, वो बाहर जाएंगे तो सारे काम करेंगे, घर के जितने बर्तन जो नहीं मिल रहे होते हैं ना बच्चों के कमरों से निकल रहे होते हैं, ग्लास पड़ा मिल जाएगा, मग पड़ा होगा, वो उन्होंने सब इकट्ठे किए होते हैं। तो आप लोगों ने बच्चों को बीइंग अ वर्किंग मदर, वर्किंग मदर्स की ट्रेन किया है, और बल्कि मेरे तो बड़े बेटे ने दो भाइयों को पाला है अपने, वो मेरे से ज्यादा उसके सुनते हैं, तो मेरी कोई बात कहनी भी हो तो मैं कहती हूँ शामिल भाई को बोलो ये बात हो जाए फिर मान जाएंगे। अच्छा मैंने ये नोट किया कि नहीं जब बच्चे जब तक घर होते हैं ना वो इतने मतलब उस एज में स्टडीज की वजह से कुछ हम माएं भी जरा पैंपर करी थी कि हाँ ये मेरा बच्चा बड़ा छोटा है अभी ना काम करे, लेकिन जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं ना और जाते हैं इंडिपेंडेंट होते हैं तो वो सारा काम खुद करते हैं। जैसे मेरा बेटा ए लेवल्स के बाद यूएस चला गया पढ़ने, और अब मैं हमेशा उसी के लिए मेरे दिल में मतलब बड़ा दुख हो रहा होता है कि वो पढ़ाई भी कर रहा है, वो साथ में जॉब भी कर रहा है, और साथ में वो कुकिंग वगैरह भी, क्योंकि जाहिर है वहाँ पे हलाल फूड होता नहीं है, और फिर हमारे टेस्ट बर्ड्स भी इस तरह के जिस तरह के खाने के आदी हैं, तो वो वीकेंड पे खाना भी बना रहा होता है अपने लिए। तो मेरे ख्याल में जब बच्चों पे पढ़ती है ना तो फिर वो इंडिपेंडेंट भी हो जाते हैं और वो सारा कुछ कर लेते हैं। लेकिन ये कि जाहिर है हमारे पाकिस्तान में एक कल्चर है जो कि मैं कहती हूँ कि अगर मुझे टाइम दोबारा से मिला और मैं अगर दोबारा रिवर्स कर सकती तो मैं अपने बच्चों को ज्यादा इंडिपेंडेंट बनाती कि वो कुकिंग भी करें। आजकल के जैसे आप देखें ना माएं बड़ी समझदार हैं, हमने मैंने अपने बच्चों को मतलब बोरों का तो मुझे नहीं पता, मैंने अपने बच्चों मेरी ये गलती है मैं मानती हूँ कि उतना इंडिपेंडेंट नहीं किया, मतलब जैसे वो फ्राई अगर कुछ करना चाहते थे तो मुझे ये फिक्र होती थी कि इनके ऊपर गर्म तेल ना गिर जाए। जी जी लेकिन अभी आप इंस्टाग्राम पे देखिए जो आजकल की यंग मदर्स है ना वो बहुत छोटी एज से मतलब हार्डली बच्चा 1 ईयर का है और उसको वो मतलब किसी ना किसी तरीके से ना अपने साथ मसरूफ रखती है, कुकिंग में जी पार्टिसिपेट करवाती है। तो ये चीज बहुत जरूरी है। अब आने वाले जो टाइम है मेरे ख्याल में जो हालात चल रहे हैं तो जब तक दोनों मियां बीवी नहीं कमाएंगे घर नहीं चलेगा, तो उसमें यही है कि फिर मर्द सिर्फ ये तो नहीं होगा ना कि कुकिंग की जिम्मेदारी सिर्फ औरत पे ही हो, तो उसमें जी जी वो जितने भी टॉप शेफ है वो सारे टॉप शेफ मर्द हैं, मर्द हजरात हैं, और फिर घर में भी आप दोनों मिलकर करेंगे तो तभी चलेगा। आपको लगता है कि खवातीन भी मर्द के साथ एक कैटेगरी में काम कर रहे हो, सेम फर्ज करें उनका प्रोफेशन है और ओहदा भी एक ही है, तो दे आर इक्वली पेड? नहीं ये तो मेरे ख्याल में हमेशा से ये तो वर्ल्ड वाइड बात है,
कि मर्दों को हमेशा वेज रेट भी ज़्यादा बेहतर मिलता है। अब जितनी भी टॉप की जो पोस्ट्स हैं, जो टॉप अटायर होता है, वो हमेशा मर्द मतलब होते हैं। अब इसकी क्या वजह है मुझे नहीं पता, लेकिन बहरहाल ये एक यूनिवर्सल फैक्ट है कि जी फैक्ट डायलेमा भी है, लेकिन फैक्ट भी है कि हमेशा टॉप पोजीशंस किसी भी कंपनीज में सीईओज देखें तो कितनी सीईओज खवातीन है, हमेशा मर्द। लेकिन उसमें मैं ये कहती हूँ कि नो डाउट खवातीन मल्टीटास्किंग है, लेकिन कुछ चीज़ें ये हैं कि मर्दों की जैसे डिसीजन मेकिंग है, जिस तरह से चीज़ों को अंडरस्टैंड करके लोगों को अपने साथ मिला के काम करने की चीज़ है, उसमें मर्द शायद ज़्यादा बेहतर होते हैं। एज अ टीम वर्क में करने में ज़्यादा मर्द बेहतर है, उसकी शायद ये वजह भी हो सकती है। जिस दिन मैं गाड़ी की चाबियाँ याद रखूँगी कि मैंने कहाँ रखी हैं, उस दिन मैं फतह कर लूंगी दुनिया को, मुझे ऐसा लग रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा मसला यही है कि चाबी कहाँगी कहाँ रख दी मैंने ना। अच्छा, निकलते वक्त चाबी नहीं मिलती, घर की चाबी हो गई, नेल कटर, ग्लासेस, चश्मा नहीं मिलेगा, सर पे लगा होते मेरे तो अक्सर, और मैं ढूंढ रही होती। एग्जैक्टली, परसों मैंने जल्दी में रिमोट टीवी को उठा के फ्रिज में रख दिया, हालांकि रखना मैंने कुछ और था, फिर ठंडा ठंडा रिमोट दो घंटे बाद निकला। मोबाइल भी हाथ में होता है तो कहती हूँ मोबाइल भी ले लूँ मैं जा रही हूँ, तो चूंकि चश्मा, चाबी और मोबाइल, ये तीन चीजें साथ होती हैं। कुछ दिनों पहले मेरा मोबाइल गुम हो गया, तो मैं गाड़ी के अंदर मोबाइल ढूंढ रही और मोबाइल का टॉर्च जला के ढूंढ रही, मोबाइल कहाँ गया, मोबाइल कहाँ गया, मैं को यार टाइम टू टेक अ स्मॉल ब्रेक, थोड़ा सा दिमागी, पता नहीं शायद सोशल मीडिया की वजह से है। नहीं नहीं नहीं, नहीं उसकी वजह से है, फैक्टर एक है क्या, क्या, कि आप क्या? ना मतलब आप सोशल मीडिया जब बहुत ज्यादा यूज करते हैं ना, हाँ। तो आपका जो फोकस है ना वो बहुत शॉर्ट स्पैन का होता है। अच्छा, तो आप उस टाइम में उस मोबाइल पे एक चीज को देख रहे हैं और अपने इर्द गिर्द भूल गए, तो वो हमारा जो फोकस का जो स्पैन है ना वो काफी कम हो गया। इसी वजह से जब हम कुछ घर का काम कर रहे हैं ना, मेरे साथ भी ये कीज घुमा दी अक्सर, ये कि गाड़ी की कीज गाड़ी में ही है और मैं बाहर ढूंढ रही हूँ गाड़ी की कीज का, दिमाग उधर चल रही होती है, वो हमारा ना अटेंशन स्पैन बहुत कम है। अच्छा अच्छा, जी जी, जिसकी वजह से मेरे हिसाब से जो मैंने अभी तक अपने कहने की मेरी जो रिसर्च जितनी अपना पॉइंट ऑफ व्यू है कि जब जितनी ज्यादा हमारे ऊपर जिम्मेदारियां होती हैं उसकी वजह से हम प्रोबेबली अपनी जो चीजें होती हैं उनको अक्सर भूल जाते हैं, क्योंकि हमने बाकी इतने ओवरलोड्स उठाए होते हैं अपनी जॉब के, बाकी सब फैमिली मेंबर्स के, सब के आप कह रहे हैं, तो वो कई बार ये होता है कि हम ये नहीं कि हमारी कोई उम्रें ज्यादा हो गई हैं और हम भूलने लगे और कोई फोकस, वो तो बच्चे हमारे बड़े हो जाएंगे, हम भी बड़े होना, मजाक ही नहीं है और क्या जी। हाँ बोलिए। हम लोगों की ना निहाल में मेरी माशाल्लाह 6 खालाएं, अम्मी लोग 7 बहनें, तो हम कजन आपस में जब भी बैठते हैं ना तो इस बात पे बड़ा मजाक करते हैं कि अम्मी अम्मी लोग 40 से ऊपर नहीं जा रहे, अगर चाहे बच्चे 40 से ऊपर चले गए तो वो खवातीन की एज है ना ऊपर नहीं जाती। लेकिन देखे ना, अगर सिर्फ चले हम पे तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं 2-3 टाइप की, हमने घर को भी देखना है, बाहर को भी देखना है, सारा कुछ, तो उसकी वजह से शायद। अच्छा, अब आप दोनों में से ब्रेक कौन लेगा, आप में से कौन बोला, आप ले लीजिए, आपने बोला जी, कैमरा कौन सा जी, चलिए मैं ले लेती हूँ, लेकिन मैं पहले सियासी ब्रेक लेंगे जी हमारी मेहमान। ये गायब दिमागी जो है ना हमारे बच्चों में भी है, मेरे बच्चे भी गायब दिमाग होते हैं, मतलब जो चीज पे फोकस करना है तो वो ठीक है, कोई काम दे दे। कैमरा कौन सा जी इनका, ये कैमरा है जी, इसमें आपने कहना जी थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, रमजान शादमान आप देख रहे हैं, ठीक है, ठीक है, रमजान शादमान के साथ हम छोटी सी ब्रेक लेके वापस आते हैं। शादमान में खुश आमदेद कहेंगे आपको, अल्फाज लड़खड़ा रहे क्योंकि हम लोग इतनी बातें कर रहे हैं ना बीच में। एक बात जो बीच में रह गई थी जो सोनिया से पूछना कि सोनिया जब फ्री टाइम आपको अल्लाह करे कि मिल जाता है, ब्लेसिंग होती है, तो क्या करती हो? मिल नहीं जाता है रिदा, फ्री टाइम और मी टाइम निकालना पड़ता है, और मेरा ख्याल है कि हर औरत को ये टाइम ज़रूर निकालना चाहिए। बिल्कुल सही। उसमें ये कि इन्होंने जैसे पहले कहा था कि मेडिटेशन, आप अपने आप को रिलैक्स करने के लिए बिल्कुल नमाज पढ़ें, कुरान मजीद पढ़ें, और मैं तो ये कहूँगी कि मैंने मुझे अब जाके
ये एहसास हुआ कि कुरान मजीद खाली अरबी में ना पढ़े, उसको थोड़ा थोड़ा चाहे तीन लाइनों को आप स्टार्ट करें और उसको समझें उर्दू ज़बान में या अंग्रेज़ी ज़बान में, जो आपकी कन्वीनियंस पे है, जो आपको बेहतर समझ आती है उसको समझने की कोशिश करें। दूसरा ये कि आप वॉक करें, आपके मतलब वो अब जिस एज में भी आप हैं, जितनी आपकी कैपेसिटी है, जॉगिंग ना भी करें, वॉक करें। थोड़ी सी एक्सरसाइज करनी ख्वातीन के लिए ज़रूरी है, जो घर का काम करती हैं, टाइम निकालती हैं। जी बिल्कुल निकालती, बिल्कुल निकालती हूँ मैं। अच्छा, अगर आप एजुकेशनिस्ट ना होती, ट्रेनर ना होती और आप पॉलिटिशियन ना होती तो क्या होती? आप भी तो पॉलिटिशियन होना ही था, इधर क्यों जाना ही था मुझे पता है। फिर भी सेकंड प्लान बी क्या था? मेरा मैं तो टीचर ही होती, ये टीचर। अच्छा, मैं टीचर ना होती, मैं तो शायद बैंकर होती, बिकॉज आई स्टार्टेड फ्रॉम बैंकिंग। अच्छा अच्छा। और उसके बाद BMW में एज अ मार्केटिंग मैनेजर आई स्टार्टेड वर्किंग, मतलब फिर अंग्रेजी पे आ जाती। कोई बात नहीं, खैर BMW की एक्चुअली उर्दू होनी क्या होगी, एक है उर्दू। कल मैंने स्टेटस लगाया था कि मेरी BMW वाली फीलिंग आ रही है, मैंने कहा बर्तन मांझने वाली कार के बाद से जो बर्तन बस कंटो पर वो हम इसकी ट्रांसलेशन कर सकते हैं। नहीं तो मैं फिर प्रोबेबली दूसरा पैशन मेरा है, मैं शायद शेफ होती समीना की तरह, और मुझे बहुत शौक है और जिस वो इंटेंसिटी से काम कर रही है मैं साथ साथ उनको भी ऑब्जर्व कर रही हूँ। अब दो और प्रोफेशन मेरे माइंड में आ गए कि मैं या लॉयर होती या फिर मैं साइकोलॉजिस्ट होती। Why psychologist? हाँ। लोगों के पढ़ने का शौक। हाँ, मुझे लगता है मेरी ऑब्जर्वेशन बेहतर है और मैं लोगों के साथ ना सिंपथाइज कर सकती हूँ, उनके साथ कनेक्ट कर सकती हूँ और अपने आप को ना उनकी जगह रख के सोच सकती हूँ। ये बड़ी एबिलिटी है कि आप किसी की बात को सुनने का हौसला रखें। बिल्कुल जी। हाँ जी, कॉलर जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रमजान शादमान। कौन बात कर रही है बहन, कहाँ से? मैं माजबीन हूँ। माजबीन कहाँ से कॉल कर रही है? माजबीन मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। लाहौर जीत गया, आज इतनी कॉल लाहौर से आई है। माजबीन क्या करती हो आप? मैं स्कूल में जाती हूँ और पढ़ती हूँ। ओ जबरदस्त, कौन सी क्लास में, कौन से ईयर में? ग्रेड 6 में। ग्रेड 6, माशाल्लाह जबरदस्त। और फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा माजबी आपका? मेरा सबसे साइंस। वंडरफुल वंडरफुल, क्या बात है। और क्या कहना चाहोगी आप, सवाल का जवाब देना है या कोई बात करनी है? वैसे ही जी, मैंने सवाल का जवाब देना है। जी बताइए। अच्छा, सवाल का जवाब है तो दो नमाजों की अजान नहीं होती है। अच्छा, ईद की नमाज और नमाज जनाजा। ईद की नमाज की अजान नहीं होती है। अच्छा ठीक हो गया जी। मैजबी ने कॉल किया हमें लाहौर से और क्लास सिक्स में पढ़ती है। थैंक यू मैजबी फॉर द कॉल। प्रोग्राम के एंड के करीब करीब बताएंगे आपको सही जवाब, ठीक है? शी इज गॉन। अच्छा, कॉलर्स बड़े मजे के होते हैं, नॉर्मली बच्चों के साथ बड़े खड़े होते हैं जो कह रहे होते हैं ये जवाब दो ये जवाब दो। अच्छा, अब के बच्चे बड़े पक्के पक्के से होंगे या हम मासूम थे बहुत ज्यादा? हम मासूम थे, हम तो अभी भी हैं, खैर अभी भी। अब बच्चे बहुत तेज आ रहे हैं जी, बिल्कुल मैं उसको भी तेजी नहीं कहती, मैं उसको भी इनोसेंस ही कहती हूँ। उनको समझ थोड़ी होती है, वो समझते हैं जो नेट से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिल गई तो बस हमें पता चल गया, ऐसे नहीं है। लेकिन एक चीज है कि दे आर बिकॉज 21st century लर्नर्स हैं तो उनके जो माइंड्स हैं दे वर्क वेरी फास्ट हमसे ज़्यादा। हम किताब पढ़ते थे फिर उसकी पूरा टेक्स्ट निकाल के उसको एब्जॉर्ब करते थे। उन बच्चों को दो लाइनें काफ़ी होती हैं और उनके हाथ चलने पड़ते हैं, ये कीपैड के ऊपर लग जाते हैं और दो मिनट में काम कर देते हैं शायद जो हम दो घंटे में करते हैं। तो सम हाउ उनकी इंटेलिजेंस को जो है वो हम ये नहीं कि उसको अप्रिशिएट ना करें। अच्छा, क्योंकि एक बात को मैं बहुत बार-बार डिस्कस करी हुई है कि आप दोनों वर्किंग वुमेन हैं, माएँ भी हैं, तो नॉर्मली वर्किंग वुमेन को एक गिल्टी फीलिंग करवाई जाती है, दे फील गिल्टी कि जी वो क्वालिटी टाइम बच्चों को नहीं दे सकी, वो ही तो या वो खाने नहीं बना सकी, या वो घरेलू खातून जो देती है, कि ये सही बात है कि गलत है? वो मुझे लगता है वर्किंग मदर्स जो होती हैं वो ज़्यादा क्वालिटी टाइम देती हैं, हालांकि वो अपने घर के ही ज़रूरियात के लिए ही घर से कदम बाहर निकालती हैं। मोस्टली कह लें कि नीड टू फिल वाली बात होती है
क्योंकि ऑब्वियसली इनकम में उनकी कंट्रीब्यूशन होती है, वो अपने हस्बैंड के शाना बशाना साथ मिलके अपने बच्चों की अपब्रिंगिंग या फैमिली को लेके चलना चाहती हैं, मगर ये होता है कि वो अपने बच्चों को जो है ना वो अबैंडन नहीं करती, उनके होमवर्क्स भी हुए होते हैं बच्चों के, उनके यूनिफॉर्म्स भी टाइडी होते हैं, जितनी मेरे वर्किंग कैले स्टाफ थे, पेरेंट्स थे, जितना भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है मैंने देखा है, और जो हाउसवाइफ्स हैं उनके बच्चे उतने ही निगलेक्टेड होते थे, मतलब अगर सर्कुलर गया है, नोटिस गया है किसी मीटिंग का या किसी भी रिलेटेड इशू का, पढ़ती भी नहीं थी, उन्हें पता ही नहीं होता था, सो ही पड़ी, बच्चों को स्कूल भेज के सो जाती थी तो वो जो होती हैं, जो वर्किंग मदर्स होती हैं वो ज्यादा विजिलेंट होती हैं, विजिलेंट होती हैं, और वो मेरे ख्याल में पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं, मतलब हम एक टैग नहीं कर सकते कि सारी वर्किंग वुमेन बहुत अच्छी माएँ हैं और सारी हाउसवाइफ्स जो है ना वो निगलेक्ट करती हैं, ऐसे नहीं, हर बंदे की एक अपना एक अपनी शख्सियत होती है, अपनी पेरेंटिंग स्टाइल होता है और अपनी प्रायोरिटीज़ होती हैं। जैसे मेरे बच्चे छोटे थे तो मेरा सबसे पहला फोकस यही था कि मेरे बच्चों की स्कूलिंग बहुत अच्छी हो, मेरे बच्चों की पढ़ाई में कोई कंप्रोमाइज़ ना हो, मैंने अगर अपने मेके जाना है, मैंने कहीं आना जाना है, तो हमारी जो तमाम स्केड्यूल जो होता था ना हमारे बच्चों की स्टडी से रिलेटेड होता था कि उनके एग्जाम्स आ रहे हैं, इवन अपने मैं मेरी अम्मी वगैरह ने भी अगर किसी ने आना होता था तो मैं बताती थी कि प्लीज़ अपना आए, मेरे बच्चों के एग्जाम्स चल रहे हैं। बुरा नहीं मनाते थे? नहीं नहीं बुरा मनाते थे, उन्हें ज़ाहिर है पता था, अंडरस्टैंड करते थे, जो आपके करीबी हैं वो तो एटलीस्ट कर सकते हैं ना अंडरस्टैंड, कि ज़ाहिर है बच्चों के एग्जाम्स चल रहे हैं तो मैं भी रिलैक्स नहीं होंगी, बच्चों को भी वो कंड्यूसिव इन्वायरमेंट नहीं मिलेगा कि अपनी स्टडी कर सकें। और फिर ये कि जब मेरी पॉलिटिक्स का भी ताल्लुक होता था ना तो मेरी कोशिश होती थी कि मैं उन टाइम के दरमियान जाऊं, अपनी एक्टिविटीज़ करूं, जब मेरे बच्चे या तो स्कूल गए हुए हैं या अगर आए हैं और वो नैप ले रहे हैं, सो रहे हैं, थोड़ा सा उस टाइम में मतलब मैनेज करना पड़ता है एक्चुअली हर चीज़। बिल्कुल सही जी। अच्छा जी, हाँ जी समीना, रिदा तैयार ही आई थी, बिल्कुल मैं बता दूं। हाँ जी बताइए, डिशेज आपकी रेडी हो गई जी? दोनों दिखाइए जी, दिखा देते हैं कि उन्होंने बनाया है चिकन ब्रेड बनाई है और इसके अलावा पिज़्ज़ा पार्सल्स बनाए हैं जिसके अंदर चिकन की फिलिंग की थी, जरा दोहरा दीजिए रेसिपी जल्दी जल्दी जी। इसमें चिकन की फिलिंग की थी, डो तैयार करके मैंने, डो तैयार ठीक है, इसमें चीज़ और चिकन वगैरह डाल के फिर उसको तैयार कर दिया, ठीक है, बेक किया आपने इसको, बेक किया ठीक हो गया। और दूसरा जो बनाया था पिज्जा पार्सल, हाँ पिज्जा पार्सल में मैंने चिकन और सॉसेजेस वगैरह यूज किए, ठीक है, ऑलिव्स यूज किए, चीज यूज किए, फिलिंग कुछ भी कर सकते हैं ना आप, फिलिंग अपनी पसंद की कर दें, वैसे टिक्का मसाला भी लाइट सा डाला है मैंने। अच्छा सही है जी, जो स्पाइसी खाते हैं वो स्पाइसी खा लें, हल्का बिल्कुल लाइट सा, बिल्कुल सही। हाँ, और आपने बनाया है फौजी सुप्रीम के अंदर, फौजी सुप्रीम बनस्पति ऑयल में मैंने बनाया है, ठीक है जी। इन सबका जी फौजी सुप्रीम बनाने वाले का बहुत शुक्रिया, यूएसटी ट्रीटेड है, विटामिन ए और डी एडेड है, इसके अलावा बड़ा हल्का फुल्का सा कोलेस्ट्रॉल फ्री ऑयल है, खाने के बाद इसमें आपको हैवीनेस का एहसास जो है वो नहीं होगा। हमारे जितनी मेहमान हैं जो मौजूद हैं उनको मैं चाहूँगी कि वो शुक्रिया भी अदा करें, बातें हम करेंगे, और आप जो ख़वातीन मेहमान हैं वो फॉर्मी की मेहमान हैं तो आप तक भी तारीफ पहुँचेंगे, आपको खाली हाथ हम जाना नहीं देंगे, अफ्तारी करके आपने जाना है। थैंक यू जी, और शेफ आपके लिए भी हमारे लिए आने का बहुत शुक्रिया, आपके लिए कुछ हमने यादें रखी हैं कि आप साथ लेके जाएँ। तो मैं चाहूँगी कि हम अब अपने जो भाई बैठे हैं हाफिज़ मोहम्मद अशफाक कुरैशी साहब, आप रात रसूल मकबूल सुनाएंगे जी। जी तो अभी कितना टाइम रह गया हमारे पास? आई थिंक है अभी हम मज़ीद बातचीत भी कर सकते हैं, 0514102357 हमारा नंबर है, और उसके बाद फिर हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। लेकिन मैं जाने से पहले शुक्रिया अदा कर दूँ अपने मेहमानों का, ताकि वो याद रखें कि रमज़ान शादवान का हिस्सा रहे। सोनिया आने का बहुत शुक्रिया, शेफ़ की थैंक यू सो मच जी, ये दोनों बहुत हसीन परफ्यूम्स हैं, वैसे तो सारे बड़ी चीज़ खुशबू हैं लेकिन ये जो है ना बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी। और आज हमने बात की थी आपसे पॉजिटिविटी के हवाले से, छोटा सा ब्रेक लेते हैं फिर वापस आएंगे, बातों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, आपको बहुत बहुत रमज़ान की मुबारकबाद।
साहब यूँ आज 13वां रोज़ा आप हमारे साथ अफ्तार करेंगे, अल्लाह ताला हमारे दस्तखानों में बरकत डाले, हमारे घरों में खुशियाँ लेकर आए और हमें वसीला बनाए दूसरों को आसानियाँ फराहम करने का। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी सोनिया आपका, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। थैंक यू, ऐसी हंसी मुस्कुराती रहे, स्किन ऐसी ग्लो करती रहे और पॉजिटिविटी बिखेरती रहें। जज़ाकअल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आप भी ऐसी खुश रहें, ऐसी पॉजिटिव रहें, आपको अल्लाह ताला तौफीक दे के आप दूसरों के लिए आसानियाँ जो है वो बांटें। जनाब आप सबका भी बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच शेफ, आपके खाने बहुत मजे के होंगे यकीनन, आपको डेफिनेटली फीडबैक देंगे। आप सैम्स के नाम से करती हैं आपका? सैम्स किचन एंड बेकर्स। सैम्स किचन एंड बेकर्स, जरूर इनको फॉलो कीजिएगा। आप सब भी खुश रहिए, खुशियां बांटिए, दुआओं में हम सबको याद रखिएगा। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते मुलाकात होगी और मैं आपको सवाल का जवाब बताती चलूँ। सवाल हमने आपसे किया था कि वो कौन सी नमाज है जिसकी अजान नहीं होती, तो सही जवाब है कि नमाज जनाजा, उसकी अजान जो है वो नहीं होती। जिन्होंने सही जवाब दिया उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सबने पार्टिसिपेट किया, पार्टिसिपेट करना बहुत ज़रूरी है। आखिर में मैं दावत देना चाहूँगी जनाब हाफिज़ मोहम्मद अशफाक कुरैशी साहब को कि वो नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाए। दुआ में वंस अगेन हमें याद रखिएगा, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। जी जी सारे नामों से किनारा कीजिए, सारे नामों से किनारा कीजिए, सारे नामों से परे फिर से उंगली का इशारा कीजिए, फिर से उंगली का इशारा कीजिए, अर्श बोला करम उन पर फिरे दोबारा कीजिए, करम उन पर फिरे दोबारा कीजिए, बस या रसूल अल्लाह पुकारा कीजिए, ऐ गुलाम उनका पसीना चूम करे, किस्मत को संवारा कीजिए, अपनी किस्मत को संवारा कीजिए, देख के कहना जानो दे हाकिम उन्हें
हाकिम उन्हें कबूल ये तोहफा हमारा कीजिए, कबूल ये तोहफा हमारा कीजिए। बस या रसूल अल्लाह पुकारा कीजिए, सारे नामों से किनारा कीजिए। बस या रसूल अल्लाह पुकारा कीजिए, या रसूल अल्लाह पुकारा कीजिए,